Dear learners, welcome to today's session. Today is the third class. So I do hope you all are enjoying whatever the session is going on. So I welcome to our counselor, Dr. Priyanka Singh. Everybody, it's a tough task. Somebody wants in Hindi and English, and somebody wants in Uriya. So I request ma'am to use both the languages. So I do feel more number of Uriya students are there. So because this ESO 13, we are offering in Uriya medium also. That's why whoever joined from outside Orissa, if somebody cannot understood, then I am sorry to say, but you are trying, to justify all the students. So you are just using and mixing both the language. I request to ma'am. And also the sociology, really it's kind of language. So it's, all that time talking in Oriya. Sabubale Oriya re kahibada bi sambhavapara nuha. Kahiki whoever the teacher has taught you or teaching you, so they might be not, read in Oriya, because sociology is such a subject. Conceptually speaking in Oriya, it's not possible. Explaining something in Oriya, it's all right, but terminology talking in Oriya, it's very tough task. So students, you manage the things, and also whoever is taking the Oriya medium, you had already got the materials, and I had supplied it into the soft copy also. So try to understand in that way. So number one, now everybody knows the corona is spreading like anything. So it's a very tough time for all of us. And our RC staffs has putting really hard labor to join with the students. No doubt it's a lockdown, shutdown is going on. But all my colleagues is putting the efforts to join with the students. And I must thanks to a regional director. He's taking a lot of pain to organize this online counseling classes. So what I'm telling you, the students, before coming to class, try to read your materials. If you'll not read, and if you'll come like this, then it is not benefited. Okay. So what I'm telling you, I request to all of you, those are demanding, it should be in Oriya. Suppose you can read the book and will come, then I think it is easier for you. No doubt you are telling to our counselor to speak in Oriya. Because you have to look all the students, English, Oriya, Hindi, all the students have looked at that. That's why you are telling mix the language. But I request to all the learners, before coming to counseling classes, try to go through with your materials. Then it will be very easy, and you can understood the what ma'am is going to teach you, because within the 2 hours it is not possible to cover entire block. So ma'am will just toss the points, what is the relevant points and what portion is useful to the students. So with these words, once again, I welcome to ma'am. If any students have any assignment problem or any kind of problem students is facing, they can call to me or they can ask to ma'am also. So with these words, once again, I welcome to Dr. Priyanka Singh from today's session. Thank you so much, sir. So good morning, all of you, all learners, everyone. I hope all of you have joined now. सब कोई join कर चुके हैं अभी तक मुझे मैं ये hope करती हूँ और begin करेंगे हम लोग recall करेंगे again कल के class से previous जो ESO 13 में जो हमने पढ़ा था उसे recall करेंगे और उसके बाद हम start करेंगे. So I will try to explain all the concepts in Hindi and Oriya both,
But whatever definitions are, whatever concepts are, that I will explain, that I will tell you as it is in English. Okay, so let's begin. So can you unmute and tell me what we have discussed till now? We unmute. केहि भी unmute करी की कहि परिबे एबे पजन तो हमें ESO 13 रे कौन कौन पढ़ी चु? अपन मने ताहले किछि बुझी ना दे खाली डाउट पचारु थिले डाउट रे भी किछि बुझी ना दे बोले एनीवे सो लेट मी रिकॉल Till now we have covered about the emergence of sociology in Europe, founding fathers kie achanti, tankara contribution kona, tapre history kona, history and development in India ame padichu. Then again we discussed about the Indologist, Indian re kinti jo sociologist mane achanti tankara central ideas ame discuss karichu. Then we have discussed about the founding father Karl Marx and his central ideas, right? तो एबे पर्यंत आमे ए सब डिस्कस करिछु कार्ल मार्क्स रे अगेन कोन कोन सेंट्रल आइडियाज अछि सेटा दाखु बहुत डिटेल वे रे आमे बुझिछु तो कोन कोन अछि तंकरो हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म औ प्रोडक्शन प्रोडक्शन रो डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स मींस ऑफ प्रोडक्शन औ फोर्सेस ऑफ प्रोडक्शन कोन औ रिलेशन ऑफ प्रोडक्शन कोन देन योर मोड ऑफ प्रोडक्शन कोन औ मोड ऑफ प्रोडक्शन रे अगेन हिस्टोरिकली मार्क्स कौन कही हिस्टोरिकली केमती से वन स्टेज वन सोसाइटी को अन्य अन्य सोसाइटी केमती केमती से जाई से some of you are still like they wish to join so okay we were discussing about historical materialism and whatever stages were there so kon kon stages thila jinti ancient society thila then apan kara feudalistic society hela atheistic ancient society primitive society then slavery society then your feudalistic society or agrarian society tapre amara capitalistic society tapre asila socialism e sabu ame detail vere bujhichu then again what we have discussed about class kono then class conflict we have discussed class struggle kono achi alienation e sabu concept discuss karichu ame au tapre kon discuss karichu then we have discussed about dialectical materialism what do you mean by dialectical materialism e sabu ame discuss karichu तो जहाँ भी अच्छी आप जो पॉइंट मुझी से सब बड़े मैंने रिवाइज करुवे यहाँ बहुत भल भाव बुझीपर तो नाउ वी विल जंप नेक्स्ट टू द थर्ड ब्लॉक व्हिच इज वेयर वी विल टॉक अबाउट इमैनुएल दुर्कहाइम सेंट्रल आइडियाज तो इमैनुएल दुर्कहाइम किए ही इज ऑल्सो फाउंडिंग फादर ऑफ सोशियोलॉजी and he has also his contribution in sociology matters a lot so that is what we are going to understand in detail about the ideas of Durkheim okay so a block re apan manankar kon kon achi a block re apan manankar unit 10 re achi sociology as science whatever he has explained tapre unit 11 re comparative method unit 12 re collective representation यूनिट 13 रे फॉर्म्स ऑफ सोशल सॉलिडेरिटी मटेरियल भी देखु थे हेल्प कर बुझापी मोर प्रेजेंटेशन समस्त को देखा जाऊ मोर प्रेजेंटेशन देखा जाऊ
अपन माने क्लास अटेंड करू छंती तो ना मैडम देखा जाऊ एबे देखा जाऊ छी हां एबे देखा गला ओके क्लासन देखा जाऊ छी ओके स्टूडेंट दे एसओ 16 जदी की ऑफ करी जो एसओ 16 क्लास हो संध्या 5टा बेले ओके गो अहेड मैम ओके मैम शेड्यूल रे एसओ 12 लिखा इतला एसओ 13 संग रे माने एसओ 13 और एसओ 12 सेम अच्छी एसओ 12 और एसओ 13 सेम नहीं 12 ऑलरेडी करी गई थी बगो दे ओके तो शैल वी बिगिन विथ हिज सेंट्रल आइडियाज अब्दुल कैम आ केते जण जॉइन करिवे ओके तो एबे प्रेजेंटेशन सब देखा जाउ छी समस्ते आसी जाइ छंती तो लेट्स बिगिन विथ द सेंट्रल आइडियाज ऑफ अब्दुल कैम ते कोन कहि छंती फर्स्ट As it is, whatever it is written, I will explain. I will read in that same way in English, and then again I will explain you in Hindi and Odia both. Okay. So first, a sociology as science recon koijanti Durkheim was explicitly concerned with outlining the nature and scope of sociology. As per him, the method used in natural sciences could be used in the social sciences. So. या पूर्वरे जोटा भी आमर सोशियोलॉजी रे जहाँ भी एज अ सब्जेक्ट आम पढ़ु से एज अ डॉक्ट्रिन ही तार किसी मेथड नाला मिमाल दुर्खाइम कंट्रीब्यूशन ये कि से गोटे मेथड दे गोटे साइंटिफिक वे केमती आम सोसाइटी को स्टडी करवा ही हाज एक्चुअली मेनशन अबाउट अल सच थिंग तो कौन कौन मेथड से आम सोशियोलॉजी एज अ साइंस से कही कि जेमती नेचुरल साइंस अच्छी सेमती आम सोशल साइंस भी तार भी मेथड अच्छी और से मेथडटा आम सोशल साइंस रे भी यूज करी परिवा तो से जो जनरल कंडीशन फॉर एस्टैब्लिशमेंट ऑफ सोशल साइंस रे कहिछंती से सब कहिछंती कि केमती आम नेचुरल साइंस और सोशल साइंस रे जो आमर जो स्टडी अच्छी केमती ये सिमिलर अच्छी तो व्हाट एवर इट हैज रिटन लेट्स डिस्कस Here in general condition for the establishment of social science, it was written in his book Montesque and Rousseau in 1892. इस बु नोट कर रही थी वे. It is all important. So in his book he has mentioned about the general condition for the establishment of social science, where he has mentioned that science is not coextensive with human knowledge or thought. Science deals with a specified area or a subject matter of its own, not with the total knowledge. So, say, कौन कहुछंती कि science जुड़ा आमर अच्छी से जिससे पूरा total knowledge इंती नहीं कि science scientific way रे जब भी study करेगा तो पूरा total knowledge हमें जानी पड़ेगा. तो सिंथी way रे social science भी अच्छी, सिंथी way रे sociology भी अच्छी. हमें गोटे specific कि गोटे मैंने proper गोटे process रे proper गोटे procedure रे हमें गोटे जिनस को जापर विथ काइंड ऑफ प्रॉपर मेथोडोलॉजी तो सहीटा से कहते ये सेकेंड ही हैज मेंशन दैट साइंस मस्ट हैव अ डेफिनेट फील्ड टू एक्सप्लोर इट इज कंसर्न्ड विथ थिंग्स ऑब्जेक्टिव रियलिटीज फॉर सोशल साइंस टू एग्जिस्ट इट मस्ट हैव अ डेफिनेट सब्जेक्ट मैटर इट इज इम्पोर्टेंट टू लुक थिंग्स एज दे अपीयर इन दिस वर्ल्ड तो ये कौन अच्छी से कहते कि जो सोशियोलॉजी एवं जमी कहली फॉर सोशल साइंस टू एक्जिस्ट इट मस्ट हैव अ डेफिनेट सब्जेक्ट मैटर सोशियोलॉजी भी जब निज को साइंस कहूँ तो इट मस्ट हैव सम सब्जेक्ट मैटर तो से डेफिनेट सब्जेक्ट मैटर उपर से स्ट्रेस कर नेक्स्ट व्हाट पॉइंट ही हैज टू ही हैज मेंशन दैट साइंस डज नॉट डिस्क्राइब इंडिविजुअल्स बट टाइप्स और क्लासेस और सब्जेक्ट मैटर और क्लासेस ऑफ सब्जेक्ट मैटर तो सेमती वे रे आमर सोसाइटी भी स्टडी करा जाई परिबा इफ ह्यूमन सोसाइटी सोसाइटीज बी क्लासिफाइड देन दे हेल्प अस इन अराइविंग एट जनरल रूल्स एंड डिस्कवर रेगुलरिटीज ऑफ बिहेवियर तो
ए सब जो मु जोटा भी हमें पीपीटी रे मु शो करूछि सेटा आपन को मिल जिवो सेटा नोट करबा दरकार नै किंतु जोटा कांसेप्ट अछि सेटा बुझिबा पई आपन सेटा नोट करि परिबे हियर ही हैज मेंशन साइंस व्हिच वाज देयर हां साइंस डज नॉट डिस्क्राइब इंडिविजुअल बट टाइप्स और क्लासेस ऑफ सब्जेक्ट मैटर सो लाइकवाइज इन सोशियोलॉजी वी कैन डू दैट इन सोशल साइंस डिस्क्राइब द नॉर्मल फॉर्म ऑफ सोशल लाइफ इन ईच टाइप ऑफ सोसाइटी सोशल साइंस कौन डिस्क्राइब करे द नॉर्मल फॉर्म ऑफ सोशल लाइफ इन ईच टाइप ऑफ सोसाइटी ठीक अच्छे मैंने इन जनरल कौन द सब्जेक्ट मैटर ऑफ अ साइंस इज जनरल प्रिंसिपल और लॉज इफ सोसाइटीज वेर नॉट सब्जेक्ट ऑफ रेगुलरिटीज नो सोशल साइंस वुड बी पॉसिबल तो ये भी सेम द सब्जेक्ट मैटर ऑफ द साइंस इज जनरल प्रिंसिपल ऑफ लॉ जोटा कि मैंने जनरल प्रिंसिपल से कहते जनरलाइज गोटे स्टेटमेंट दिखाते सेमती वे आम सोसाइटी को भी स्टडी करवा और गोटे जनरल आम स्टेटमेंट बाहर करवा जोटा कि आम फाउंडिंग फादर्स मैंने जो स्टडी सब कर इन अ जनरलाइज वे इन अ ब्रॉडर वे दे हैव गिवन अ थ्योरी विच कैन बी एप्लीकेबल टू एवरी वन सो दैट इज वॉट ही ट्राइड टू एक्सप्लेन हियर Next is, although there is continuity between the natural and social world, the social is as distinctive and autonomous. Natural or social world re mane continuity achi or social, kintu social studies jota achi seta mane taro gote separate domain achi taro gote separate kind of study achi seta achi even then. Finally, to distinguish the uniformity types and law of society, we need a method. So, say, कौन पूछेंगे कि अमी जो दी सोशियोलॉजी को as a scientific way or as a subject आनु चंती, then it should have a kind of it should have a proper method to study a society. So, say जो method को ये चंती, say method किन की scientific way रे अमी society को study करी पायेगा, say method. रो इम्पोर्टेंस से कहिछंती आ बुझिछंती आ देइछंती सोशियोलॉजी को सो द मेथड ऑफ साइंस एप्लीकेबल इन द फील्ड ऑफ नेचुरल साइंस आर वैलिड विद इन द सोशल फील्ड सेम जहां मु बिगनिंग रे कहली द मेथड यूज्ड इन नेचुरल साइंसेस कुड बी यूज्ड इन सोशल साइंसेस जो तो कौन मेथड सब अच्छी हमें डिटेल्स इटा आउरी बुझिबा इन डिफाइनिंग द सब्जेक्ट मैटर ऑफ सोशियोलॉजी टू टास्क आर इन्वॉल्व But that task is defining the total field of study and defining the sort of things which will be found in this field. So, ethi kon koi chanti jodi subject matter of sociology jodi ame define karuchu, it has been written in his book Rules of Sociological Method in 1895 that you need to note it. और सेठी रे से कही चंती कि दुईटा टास्क अच्छी जदि सब्जेक्ट मैटर ऑफ सोशियोलॉजी हमें डिफाइन करूछु तो गोटे टास्क होची आपनकर डिफाइनिंग द टोटल फील्ड ऑफ स्टडी जो टोटल फील्ड ऑफ स्टडी अच्छी ताकू हमें डिफाइन करिबा एंड सेकंड ही हैज मेंशनड द डिफाइनिंग द सॉर्ट ऑफ थिंग्स व्हिच विल बी फाउंड इन द फील्ड तो सेकंड रे से कही चंती से फील्ड रे जो फील्ड रे सेठी हमें सॉर्ट ऑफ थिंग्स भी सेठी सेटा को हमको डिफाइन करबा को पड़ेगा तो दिस These are the two tasks, as per him, which defines the subject matter of sociology. Next, we will know about social fact. The major concept given by him was social fact. The question that in general, we have to know. Social fact means, जो तभी हमारे individual existence रो बाहरे अच्छी. That is social fact means whatever we are seeing, whatever is external to human being, whatever is लाइक जोटा आमको करवाई मजबूर करे से सब हूँ आम सोशल फैक्ट तो सोशल फैक्ट कौन सोशल फैक्ट इज अ वे ऑफ एक्टिंग थिंकिंग एंड फीलिंग एक्सटर्नल टू द इंडिविजुअल एंड एंडोर्ड विद अ पावर ऑफ कोर्सन बाय रीजन ऑफ विच दे कंट्रोल हिम और हर दुर्काइन बेस्ड हिज साइंटिफिक विजन ऑफ सोशियोलॉजी ऑन द फंडामेंटल प्रिंसिपल द ऑब्जेक्टिव रियालिटी ऑफ सोशल फैक्ट which is more or less general in a given society so seta mu kahili enti durkheim based his scientific vision of sociology on the fundamental principle kon objective reality amara jota bhi achi mane objective reality sabu objective achi so he was given more importance on the social the objective reality of social fact so kon kon social facts se kahi chanti he has talked about two kind of social fact one is your material social fact
एंड अनदर इज नॉन मेटेरियल सोशल फैक्ट। मेटेरियल सोशल फैक्ट कौन हो, जोटा कि हमको मैंने मेटेरियल जो देखा जाए, सोसाइटी सोसाइटी स्ट्रक्चरल कॉम्पोनेंट ऑफ सोसाइटी सच एज चर्च स्टेट, मॉर्फोलॉजिकल कॉम्पोनेंट ऑफ सोसाइटी सच एज पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन चैनल्स ऑफ कम्युनिकेशन हाउसिंग अरेंजमेंट ये सब होगा हमारे मेटेरियल सोशल फैक्ट हेला हमारे सेटा को तो मु ताको ओडिया रे ये करी परिबेनी सोसाइटी तो आपण माने ये सब जनरल टर्म्स ही अछि चर्च सोसाइटी स्ट्रक्चरल कंपोनेंट ऑफ सोसाइटी ये सब तो आपनकर आपन बुझी परिबे बोले तो नेक्स्ट होछि हमारे नॉन मटेरियल सोशल फैक्ट्स से कहि छंती वेयर ही इज ही मेंशनड अबाउट मोरालिटी कलेक्टिव कंसाइन कलेक्टिव रिप्रेजेंटेशन सोशल करेंट्स ये सब हमको देखा जाए नहीं जोटा जो, जो की सोशल फैक्ट अच्छे किंतु हम देखि ताकु विजुअलाइज करि परिबानी तो सेटा से हे हमर सोशियोलॉजिकल स्टडी रे से इंपॉर्टेंट दे छंती नॉन मटेरियल सोशल फैक्ट रो स्टडी को तो सोशल फैक्ट रो कैरेक्टरिस्टिक कौन कौन अच्छे एटी चारटा कैरेक्टरिस्टिक अच्छे एक्सटर्नालिटी कॉन्स्टेंट इंडिपेंडेंस एंड जनरलिटी इसमें चार कैरेक्टरिस्टिक है एक्सटर्नलिटी कॉन्स्टेंट इंडिपेंडेंस जनरलिटी इसमें आपका एक्सटर्नलिटी मतलब क्या एक्सटर्नल विच इज एक्सटर्नल टू अ इंडिविजुअल हमसे बाहर जो होगा जो हम मैंने गोटे इंडिविजुअल बाहर जोटा अच्छे से एक्सटर्नल कॉन्स्टेंट कौन हो मैंने आमको जो जो जिनस भी आम करूचु दैट इज डन बिकॉज ऑफ अवर सोसाइटल इन्फ्लुएंस जो सोसाइटी रो इन्फ्लुएंस जो जो आम उपरे प्रभाव जोटा अच्छे तापाई आम करूचु तो कॉन्स्टेंट इट इज कॉन्स्टेंटली गिविंग अ प्रेशर टू अस और मोरालिटी कंडक्ट ये सब आपणकर आसीबो कॉन्स्टेंट रे तो तापरे इंडिपेंडेंस सोशल फैक्ट कौन इट इज इंडिपेंडेंट एटा माने कहा उपरे डिपेंडेंट नहीं एटा निजो माने इंडिपेंडेंट अच्छे देन नेक्स्ट इज जनरलिटी जनरलिटी कौन सोशल फैक्ट we can like whatever facts are whatever social facts are we can generalize it jota ki sabu society re apan ko dekhiba ko apan paibe that is general so these are the four characteristics externality constraint independence and generality okay so next is social fact have a reality to sui generis sui generis mane kon eta guti latin phrase which means of his own kind तो सोशल फैक्ट कैन नॉट बी रिड्यूस टू इंडिविजुअल फैक्ट इट आपे आपे हुए जो सोशल फैक्ट हूँ तार मैंने कहीं करे ही पारन इट हैपन्स ऑन इज ओन सो दैट इज व्हाट हियर ही ट्राइड टू से नाउ नेक्स्ट थस वी स्टडी सोसाइटी बाय स्टडिंग सोशल फैक्ट एंड वी कैन स्टडी दिस सोशल फैक्ट ऑब्जेक्टिवली तो हमें सोसाइटी को मैंने स्टडी करी परिबा हमें सोशल फैक्ट को स्टडी करी परिबा एंड वी कैन स्टडी दिस सोशल फैक्ट ऑब्जेक्टिवली राइट तो दिस वाज ऑल अबाउट सोशल फैक्ट नाउ द सोशियोलॉजिकल मेथड से कौन कौन सोशियोलॉजिकल मेथड को वेरे हमें सोशियोलॉजी को स्टडी करिबा से पूरा से रूल्स से बताते चंती देन वी विल go ahead with the rules whatever rules are there for sociological study so first rule he has mentioned here rules for the observation of social fact jodi ame social fact ko study karuchu to taku kemti ame first rule hochi observation observation with kon kon ko process re ame observation karibu so there he has mentioned that social fact should always be treated as if they are things सोशल फैक्ट जोटा अच्छी सेटा सब बेले हमें माने जो वस्तु हिसाब रे हमें ताकू ट्रीट करबा दरकार द वॉलंटियर नेचर ऑफ अ सोशल फैक्ट शुड नेवर बी अज्यूम बिफोर हैंड वॉलंटियरी नेचर ऑफ सोशल फैक्ट जोटा हमें किछि जिंस ऑब्जर्व करबा पई जदि जाऊ छु सोशल फैक्ट को स्टडी करबा पई तो सेटा हमें बिफोर हैंड किछि भी ता विषय रे भाबीबा उचित नहीं जदि हमें ताकू स्टडी करबा पई जाऊ छु ताकू हमर प्री कन्सेप्शन की हमर माने आगुरु जो धारणा अछि ता प्रति से सब माने दरकार नहीं तो जेमती जहां भी जदी हमें स्टडी करूचु तो ताकु एज इट इज हमको माने जेमती अछि बिना बायसनेस से ताकु स्टडी करिवार दरकार तो दैट इज व्हाट हियर ही हैज स्ट्रेस्ड ऑन तो ऑल प्री कन्सेप्शन शुड बी इरेडिकेटेड
ऑब्जर्वेशन ऑफ सोशल फैक्ट शुड गो बियॉन्ड दैट टू दैट ऑफ देयर इंडिविजुअल मैनिफेस्टेशन. ऑब्जर्वेशन शुड सीक ऑलवेज दोज एक्सटर्नल डिस्टिंग्विशिंग कैरेक्टरिस्टिक अबाउट विच देयर कैन बी नो डाउट विच कैन बी ऑब्जेक्टिवली परसीव्ड बाय अदर्स. आउ कहते कि जदि अलग मानक आप सोशल फैक्ट विषय कहते तो दैट शुड देयर अलग मैंने डाउट करें अलग कोई डाउट नहीं होना चाहिए. So that is what he was putting stress on. The observation and the study of social facts should be definitive as far as possible. So social fact ko jo ta I study karu chu jo ta observe karu chu that should that can be defined. Apna jodi observation karu chanti taku apna define kari paribe. So in first rule re he has focused on all those things about social fact should eta apna mane likhi ki taku बुझे आउ थे. नेक्स्ट हूँ आप रूल्स फॉर डिस्टिंग्विशिंग बिटवीन द नॉर्मल एंड द पैथोलॉजिकल. एटा कौन नॉर्मल कौन पैथोलॉजिकल कौन अगेन. सोशल फैक्ट आर नॉर्मल व्हेन दे आर वाइड स्प्रेड और जनरल इन द सोसाइटी. सोशल फैक्ट कौन जोटा जोटा कि मानते आम नॉर्मल कौन सोशल फैक्ट कहीपर जोटा सब सोसाइटी आम मानुचु सब सोसाइटी आम देखुचु तो दैट इज it is widespread or general in society. That is normal social fact. And pathological social fact kono are those which exceed the normal level and produce abnormal consequences. So pathological social fact se koi chanti pathological se social fact achi jota ki mane abnormal achi jota generally apna dekhi paribe ni. So those social facts are pathological social fact. So as per Durkheim, he has given an example of normal social fact, which is crime. Crime से इतनी पहले देखो ना सही time पे सब वो जैसे कि freedom fight पे ही कॉर्ड चले समस्त जेल जाओ चले तो crime for him like he was it was quite normal. So it is that's what he has explained in a normal social fact. Pathological social fact से mention कर चुनती about suicide. Suicide जो तक कि मैंने common नहीं किंतु suicide कॉर्ड चुनती. So that is abnormal. So he has given this example. Then next we will go to rules for classification of social types. Classification of social types se kon kon rules follow kariba uchit for sociological studies. Eta se koi chanti social morphology is a part of sociology which is concerned with the constitution and classification of social types. सोशल मॉर्फोलॉजी कौन माने ताकु क्लासिफाई करिबा तो क्लासिफाई करिबा पई से कहिसंती कि दे दुर्खाइम मेंशन टाइप्स एज सोशल स्पेसेस एंड डिफाइन देम इन टर्म्स ऑफ देयर डिग्री ऑफ कंपोजिशन. सब जो टाइप्स अछि ताकु स्पेसिफिकली से को टाइप ऑफ को वैरायटी रो से सब रो क्लासिफिकेशन और तारो डेफिनेशन दरकार जदि आपन से सोशल फैक्ट को एक्सप्लेन करचंती तो तो से स्ट्रेस देखते अबाउट द क्लासिफिकेशन ऑफ सोशल टाइप्स. क्लासिफिकेशन इज बेस्ड ऑन द प्रिंसिपल दैट सोसाइटी डिफर इन डिग्री ऑफ कॉम्प्लेक्सिटी. क्लासिफिकेशन कौन से बिकॉज ऑफ द कॉम्प्लेक्सिटी सोसाइटी डिफर फ्रॉम वन सोसाइटी टू अनदर सोसाइटी. तो दैट इज व्हाट हियर ही हैज मेंशन अबाउट रूल्स फॉर द क्लासिफिकेशन ऑफ सोशल टाइप्स. देन नेक्स्ट रूल इज रूल्स फॉर द एक्सप्लेनेशन ऑफ सोशल फैक्ट्स. रूल फॉर द एक्सप्लेनेशन ऑफ सोशल फैक्ट में सोशल फैक्ट को हमें किमती एक्सप्लेन करवा तो सेटा से कहते रुकी मेंशन अबाउट टू अप्रोचेस विच मे बी यूज इन द एक्सप्लेनेशन ऑफ सोशल फैक्ट दैट इज कॉजल एंड फंक्शनल. कॉजल कौन कॉजल वे ऑफ एक्सप्लेनेशन कौन वेर वी आर आंसरिंग वाई वाई रही कौन पाई तो दैट वेन वी आर एक्सप्लेनिंग कॉजेस कौन पाई एमती हो so when we are explaining that will be coming under the causal way of explanation. And then next he has mentioned about the functional explanation. Functional fact can be explained koriba when we answer the question about how kemiti hela to je kemiti jo answer achi seita apna functional social fact ko explain koribarbe. Social facts are to be studied in terms of their usefulness in meeting human desire. Social fact who jodi study karibar achi in terms of their usefulness mane tar usefulness kon in meeting human desire ko meet kariya pai tar usefulness kon.
So the task of sociology is to know the cause as well as the function of social fact. So say, कहते हैं कि सोशियोलॉजी की सोशियोलॉजिस्ट मानकर टास्क कौन इज टू नो द कॉज एज वेल एज द फंक्शन ऑफ सोशल फैक्ट तांकर काम हो जी कि तारो कॉज जानिबा आंसर करिबा व्हाई क्वेश्चन रो आउ तारो फंक्शन जानिबा आंसर करिबा हाउ क्वेश्चन रो अबाउट सोशल फैक्ट सो दीज आर द रूल्स और दीज आर द मेथड्स व्हिच वाज गिवन बाय दुर्खाइन टू एनालाइज social fact to understand society. Okay, so this was all about unit 1. Unit 1 re ame unit 1 ko chi unit 10 about sociology as science. The first central idea of the first unit of Durkheim, where we have discussed about sociology as science and overall whatever method and social facts are. तो ए ए यूनिट रे किछि डाउट रहिला आपन मन करो किछि डाउट अछि ना सब बुझी वाले कुछ डाउट है आपका अगेन हम रिवाइज करेंगे और एक बार लेकिन आपका अभी के लिए कुछ डाउट है सोशल सोशियोलॉजी एज अ साइंस में कुछ डाउट है तो आप अनम्यूट कर सकते हैं अनम्यूट करके बोल सकते हैं कुछ अगर डाउट है तो नहीं तो हम नेक्स्ट यूनिट को जाएंगे ओके सो टिल नाउ वी डिस्कस्ड अबाउट सोशियोलॉजी रे माने जो जनरल कंडीशन ऑफ फॉर एस्टैब्लिशमेंट ऑफ सोशल साइंस से कौन कौन मैंने कंडीशन अच्छी से डिटेल आम बुझलू देन टू टास्क ऑफ डिफाइनिंग द सब्जेक्ट मैटर ऑफ सोशियोलॉजी फर्स्ट टास्क होची डिफाइनिंग द टोटल फील्ड ऑफ स्टडी सेकंड टास्क होची डिफाइनिंग द सॉर्ट ऑफ थिंग्स व्हिच विल बी फाउंड इन दिस फील्ड ओके सोशल फैक्ट कौन सोशल फैक्ट इज वे ऑफ एक्टिंग थिंकिंग एंड फीलिंग एक्सटर्नल टू इंडिविजुअल एंड एंडोर्ड विद पावर ऑफ कोअर्सन बाय रीजन व्हिच ऑफ व्हिच दे कंट्रोल हिम और हर टाइप्स ऑफ सोशल फैक्ट रे आमे पढ़ी लू अबाउट मटेरियल सोशल फैक्ट एंड नॉन मटेरियल सोशल फैक्ट मटेरियल फैक्ट रे सोशल फैक्ट रे जोटा भी मैंने हमको जो मटेरियल जो अच्छी जोटा ऑब्जेक्टिव अच्छी जोटा भी हमें देखी पारछु दैट इज ऑल कमिंग अंडर मटेरियल सोशल फैक्ट एंड नॉन मटेरियल सोशल फैक्ट आर विच वी कैन नॉट से बट इट इज देयर दैट इज द फैक्ट तो जमती की मोरालिटी है कलेक्टिव कंसाइन है ये सब आप नॉन मटेरियल सोशल फैक्ट आसो आउ दुर्खाइन ही हैज स्ट्रेस मोर ऑन द स्टडी ऑफ नॉन मटेरियल सोशल फैक्ट आउ से कैरेक्टरिस्टिक डिफाइन कर सोशल फैक्ट द फोर कैरेक्टरिस्टिक ही एक्सप्लेन अबाउट वन इज एक्सटर्नालिटी कॉन्स्टेंट इंडिपेंडेंस एंड देन जनरलिटी सोशल फैक्ट हैव अ रियालिटी ऑफ स्वी जेनेरिस से कहते स्वी जेनेरिस मीन सोशल फैक्ट कम्स ऑन इट्स ओन इट मैंने कहीं मैनुअली क्रिएट कर पारे नहीं तो सोशल फैक्ट जो अच्छी आपे आपे आसे दिस वाज ऑल अबाउट सोशल फैक्ट देन वी डिस्कस्ड अबाउट द रूल्स ऑफ सोशियोलॉजिकल मेथड रूल्स कौन कौन से देखते कौन रूल्स अच्छी चार रूल्स विषय से कहते फर्स्ट रूल फर्स्ट ही हैज मेंशन अबाउट द रूल फॉर ऑब्जर्वेशन ऑफ सोशल फैक्ट किमती वे रे हमें सोशल फैक्ट को ऑब्जर्व कर सेकेंड से कहते रूल फॉर डिस्टिंग्विशिंग बिटवीन द नॉर्मल एंड पैथोलॉजिकल नॉर्मल और पैथोलॉजिकल जो सोशल फैक्ट अच्छे से किमती हमें डिस्टिंग्विश कर सोशल फैक्ट स्टडी रे देन थर्ड इज रूल्स फॉर द क्लासिफिकेशन ऑफ सोशल टाइप से हमें सोशल टाइप्स क्लासिफिकेशन को किमती डिफाइन करवा ही हैज मेंशन अबाउट द रूल्स and then he has mentioned about
रूल्स फॉर द एक्सप्लेनेशन ऑफ सोशल फैक्ट्स सी सोशल फैक्ट जो टर्म स्टडी कर रही हूं कि जो जो सोशियोलॉजिस्ट माने स्टडी करन थी ताको किमती वे रे एक्सप्लेन करिवे तार से रूल्स बते चंती द टास्क ऑफ सोशियोलॉजी ही मेंशन दैट द टास्क ऑफ सोशियोलॉजी इज टू नो द कॉज एज वेल एज द फंक्शन ऑफ सोशल फैक्ट तो फंक्शन आउ कॉज को कॉज ऑफ सोशल फैक्ट को स्टडी करिवा सेटा ही इम्पोर्टेंट टास्क अच्छी सोशियोलॉजी रो तो दिस वाज ऑल अबाउट द 10th यूनिट सोशियोलॉजी एज साइंस नाउ वी विल मूव टू द नेक्स्ट यूनिट दैट इज कंपैरेटिव मेथड कंपैरेटिव मेथड अगेन द कॉन्सेप्ट वाज द मेथड गिवन बाय दुर्खाइन वी यूज द कंपैरेटिव मेथड टू एक्सप्लेन हाउ वन सेट ऑफ सोशल फैक्ट एक्सप्लेन्स द अदर तो कंपैरेटिव कौन कंपैरेटिव हमें गोटे जिनस को अलग जिनस रु कंपेयर करछु दैट इज That is also a kind of method where we can give definition of each subject. So, seta se as a method where se koi chanti ki society ko jodi ame study karuchu social fact ko study karuchu, to seithre ame comparative method bhi use kari pariba, which he himself has used. So, se ko study re use kari chanti, tankara jo study of suicide re se use kari chanti comparative method. सुइसाइड रे से कहि चंती से माने कहि चंती चारटा फॉर्म ऑफ सुइसाइड अछि एठी मेंशन करा हेनी सेटा खाली आपन बुझि जानतु चारटा से कहि चंती वे ऑफ सुइसाइड अछि जोटा कि माने बेसी इंटीग्रेशन बेसी अटैचमेंट हे जाय ता पई हुए औ नॉर्मली बेसी रेगुलेशन हुए ता पई हुए सोशल सुइसाइड रेट तो सेमती वे रे से अलगा माने सुइसाइड रेट को से कंपेयर करी कि गोटे स्टडी करि चंती आउ से कहिछंती कि माने किमती अलग अलग कंपैरेटिव मेथड हमें यूज करि परबा अलग अलग स्टडी रे सो व्हाट टाइप्स ऑफ कंपैरिजन ही हैज गिवन कंपैरिजन विद इन अ सोसाइटी आउ कंपैरिजन अमंग डिफरेंट सोसाइटीज एट अ पॉइंट ऑफ टाइम और कंपैरिजन ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम कंपैरिजन विद इन अ सोसाइटी आपण बुझि परिवे एग्जांपल जदी आपण कहि परिवे तो भलो बनता कि अनम्यूट करी कि नहले तो कंपैरिजन विद इन अ सोसाइटी जिमती कि गोटे सोसाइटी रे अलग अलग जो इंस्टीट्यूशन अछि सेठी हमे ताकु स्टडी करूछु कंपेयर करूछु तो दैट इज कंपैरिजन विद इन अ सोसाइटी विद इन सोसाइटी रे हमे किमती जदि अर्बन हेला रूरल हेला तो सेटा हमे कंपेयर करबा सेई टाइप रो स्टडी करबा तो दैट इज अ टाइप ऑफ कंपैरिजन कंपैरिजन अमंग डिफरेंट सोसाइटी एट अ पॉइंट ऑफ टाइम तो डिफरेंट सोसाइटी एट अ पॉइंट ऑफ टाइम माने गोटे टाइम फ्रेम रे वन ईयर रे अलग अलग सोसाइटी को स्टडी करिबा प्रिमिटिव अलग अलग जेंती की ट्राइबल सोसाइटी हिला अमर एटी जो नॉर्मल हिंदू पॉपुलेशन हिले तंकर जो स्टडी हिला सेटा आपरो करि परिबे तो दैट इज अ पॉइंट ऑफ विद इन अ टाइम पॉइंट ऑफ टाइम विद इन लाइक 5 इयर्स और विद इन 1 ईयर इफ यू आर स्टडिंग डिफरेंट सोसाइटीज so that is a second type of comparison third is comparison over a period of time mane ki bhabo jane jemti ki goti study apan mane janithibe jo delhi rape case heitla seithire jo four culprit thile ko four culprit kara goti study heichi ki kon pai mane rape hue to tankaro mentality kon to ta pai bhi goti study heichi to एठी कौन तांकरो जो से जेबे टू जेल जाइछंती तार प्रीवियस जोटा अछि बैकग्राउंड कौन से सब स्टडी करबा ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम धीरे धीरे जोटा स्टडी करंती तांको ऊपर तांको फोकस करिकी सेटा हेला हमर ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम हमें पर्टिकुलर थिंग को नेकी स्टडी करबा तो थर्ड थिंग हेला आपनकर कंपैरिजन ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम ओके तो द पीरियड स्पेसिफिक पीरियड from like 7 to 8 year before and then like that over a period of time we can do the comparison okay so now next is indirect experiment for the testing of sociological explanation the only alternative is indirect experiment that is the comparative method so say koi chanti for testing of sociological explanation jodi ame sociological explanation ko test kariba सोशियोलॉजिकल एक्सप्लेनेशन अगेन कौन जो स्टेटमेंट दिया जाए जो मैंने स्टडी करके गोटे ऑब्जर्वेशन है कि से तारो हमें गोटे थ्योरी दोचू से थ्योरी को
जो एक्सप्लेन सेटा हेला एक्सप्लेनेशन सोशियोलॉजी ताकू अगेन एंड अगेन आमे स्टडी करिबा तो ताकू ताकू स्टडी करिबा पई बेस्ट वे से कहि छथि इज द कंपैरेटिव मेथड हेला तो नेक्स्ट इज सोशल फैक्ट कुड नॉट बी आर्टिफिशियली मैनिपुलेटेड और इवन प्रोड्यूस्ड टू अकॉर्ड विद एनीथिंग लाइक कंट्रोल्ड एक्सपेरिमेंटल कंडीशंस it was only possible to bring them together in the way that they have spontaneously been produced and compare and contrast them in some carefully controlled way within the framework of some carefully constructed procedure so jemti mu kahili ame previously bhi discuss karichu social fact re ame taku artificially ki taro manipulation ame kari paribani it social fact it comes और इट अराइव्स ऑन इट्स ओन आपे आपे सोशल फैक्ट आसे तो सेटा ही अच्छी इट वाज पॉसिबल टू ब्रिंग देम टुगेदर इन द वे दैट दे हैव स्पॉन्टेनियसली बीन प्रोड्यूस एंड कंपेयर एंड कंट्रास्ट देम इन सोशल फैक्ट को केमती आनी परबा से कहिसन कि सोशल फैक्ट हमें सेते बडे जानी परबा जते बडे हमें ताकू कंपेयर करूछु औ केयरफुली इन अ कंट्रोल्ड वे ताकू ऑब्जर्व करे कि स्टडी करूछु ताहेले ही हमें ताकू सोशल फैक्ट को डिफाइन करि परबा So this was all about the comparative method. Here we knew about what is comparative method. It is comparative method for making comparison between data to identify differences. Durkheim used koichanti nijara study re he used official statistics to make comparisons between European countries. Okay, so he has given example of suicide rate, a study of suicide rate. किंतु अलग अलग जगह किंतु माने सेटा चेंज होची से सब एक्सप्लेन करचंती देन ही मेंशनड अबाउट देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ कंपैरिजन कंपैरिजन विद इन अ सोसाइटी कंपैरिजन अमंग डिफरेंट सोसाइटीज एट अ पॉइंट ऑफ टाइम एंड कंपैरिजन ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम ही हैज आल्सो मेंशनड अबाउट इनडायरेक्ट एक्सपेरिमेंट आमे तेबे ही करि परबा जते बेले आमे कंपैरेटिव मेथड यूज करूचू एंड देन सोशल फैक्ट रे से कहिचंती कि आमे ताकू सोशल फैक्ट जो अच्छे से आपे आपे आसे इट इज इट वी के नॉट लाइक मैनिपुलेट और आर्टिफिशियली आम क्रिएट करानी तो दिस वाज ऑल अबाउट यूनिट 11 कंपैरेटिव मेथड इज देयर एनी डाउट इन यूनिट 11 किसी डाउट आसला अनम्यूट करके आप पारे ओके सो वी विल नाउ प्रोसीड टू द नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट होची हमरो कलेक्टिव रिप्रेजेंटेशन नेक्स्ट यूनिट रे बिफोर अंडरस्टैंडिंग कलेक्टिव रिप्रेजेंटेशन वी विल नो अबाउट कलेक्टिव कंसाइन कौन कलेक्टिव कंसाइन कौन से विषय आम जानवा तो हियर कंसाइन माने कौन आमर जो माने आइडिया जो थॉट्स जो अच्छी जो सब डेवलप हुए से सब आमर कंसाइन तो जोटा कि आम डिस्कस करूँ इवेन कार्ल मार्क्स थ्योरी रे कि कंसाइन केमती माने वर्किंग क्लास रो कंसाइन जागृत हुए तापर से माने रिवॉल्व करती रेवल्यूशन करती सेटा होची आमर जणकर हुए तापर माने समस्तकर हुए तो दैट इज कलेक्टिव कंसाइन तो हियर वी कैन स्टडी हियर वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट द सोसाइटी एंड इंडिविजुअल कॉन्शियसनेस कौन सोसाइटी हैज अ नेचर एंड इट इज डिफरेंट फ्रॉम इंडिविजुअल नेचर सोसाइटी इम्पोजेस अपॉन इंडिविजुअल द नेचर ऑफ इट्स कलेक्टिविटी सोसाइटी रो गोटे नेचर अच्छी आउ जो नेचर टा इंडिविजुअल नेचर संगे मैच करे नहीं जमती कि आपणकर इच्छा अच्छी आपणकर नेचर अच्छी कि ना आज लेट नाइन ओ क्लॉक पर्यंत सोई जीवा तो सेटा गोटे इंडिविजुअल नेचर हैला से लेट पर्यंत सोइले आउ रात लेट पर्यंत लेट रे सुवंती आउ लेट पर्यंत सुवंती तो सेटा इंडिविजुअल गोटे नेचर हैला एबे लॉकडाउन रे बेसी देखिबा को पाउचू तो सेटा गोटे है कि सोसाइटी नेचर कौन सोसाइटी नेचर सेमती ना सोसाइटी मानते जदि सोसाइटी गोटे निजर आइडियोलोजी अच्छी से
माने जदि लेट पर्यंत जो माने सुवंती रिलीजियस आउ जो ये माने थांती से माने कोंती कि अरे लेट सूर्य जदि देखिलो नी तो सेटा देह खराब हे बहुत माने तो एटा गुटी मेंटालिटी अछि सोसाइटी रे जोटा कि बिल्ड हे छि तो इट हैज अ नेचर तो सोसाइटी हैज अ नेचर एंड इट इज डिफरेंट फ्रॉम इंडिविजुअल नेचर सोसाइटी इम्पोजेस अपॉन इंडिविजुअल द नेचर ऑफ इट्स कलेक्टिविटी तो कलेक्टिवली जो आइडियोलॉजी डेवलप हुई थी वेदर इट इज इन अ फॉर्म ऑफ रिलीजन और इट इज इन अ फॉर्म ऑफ कास्ट सिस्टम और इट इज इन अ फॉर्म ऑफ फैमिली सिस्टम स्टेट इज के किसी पचर जो कि कोई कुछ पूछ रहा है ओके तो सेटा ही जोटा माने जो कलेक्टिव वेरे जोटा नेचर थाए तो सेटा इम्पोज करती इंडिविजुअल उपरे जोटा भी भल कि खराब जहाँ भी सब अच्छी हम सोसाइटी रे तो दैट इज सोसाइटी एंड इंडिविजुअल कॉन्शियसनेस हियर वी कैन से वी कैन डिस्कस अबाउट द एग्जांपल एट एवरी मोमेंट इन आवर लाइफ वी आर ऑब्लाइज टू सबमिट आवरसेल्फ टू द रूल्स ऑफ कंडक्ट और बिहेवियर विच वी हैव नेवर और नीदर मेड नॉट डिजायर जोटा आम इच्छा नहीं हेले भी हमें जो सोसाइटी जोटा जो जिनस सब अच्छी जो भल जो आमको करने बाध्य से सब आमको करने को पड़े वी आर सपोज टू ओबे एंड फॉलो देम आमको सेटा ओबे करने को पड़े आमको सेटा फॉलो करने पड़े जदि आम सोसाइटी रही चाहूँ तो सोसाइटी एक्सरसाइज द मॉरल अथॉरिटी ओवर इंडिविजुअल सोसाइटी कौन करे एक्सरसाइजेस द मॉरल अथॉरिटी ओवर इंडिविजुअल सोसाइटी इंडिविजुअल उपरे तारो मॉरल अथॉरिटी इम्पोज करे एक्सरसाइज करे मॉरल अथॉरिटी कौन माने मोरली जो आम पाई भल जो आम कंडक्ट पाई भल एमती मु एग्जांपल दिली कि सकाळ उठिबा भल आउ रेस्पेक्ट एल्डर मानको करिबा सेटा भल तो से सब मॉरल अथॉरिटी सेटा एक्सरसाइज कराए सोसाइटी इंडिविजुअल उपरे then next is collective consent kon it is a collection of beliefs ideas and sentiments shared by a member of a community jo belief or idea or sentiment jo ta achi jo ta it is shared by a member of a community jo community re jeti ki member achanti samaste same belief same idea same sentiment share karanti seta hela apanankar collective consent thik achi So basically, a shared sense of reality, morality, and identity based on common or shared experience is collective consent. Okay, the totality of belief and sentiment is common to every member of a society. So, jota sabu jo belief, jo sentiment achi, sabu member ko bhitare same vere se belief or sentiment rahibo, seta hela apnakar collective consent. Ebe ame asibu janibu what is collective representation collective representation kono collective representations are symbol or images that have a common significance amongst member of a group in that they convey ideas values or ideologies so collective representation kono jota ki se represent karanti it can be a symbol it can be a image that have a common significance jota ki jame jadi mu emti namaskar emti karuchi to it is a symbol and it is a common to everyone you know I know and our like surrounding know ki am aware ame jo indian achu amara jo jadi mu emti hatha jodu chi that is a way of wishing to someone right so eta gote representation hela it which is common which have a common significance among member of a group in that they convey ideas values or ideology right it gives meaning to the world and social interaction and help human make sense of their existence so eta kon kore collective representation it gives meaning to the world re gote meaning provide kore and social interaction re help kore and help human make sense of their existence aw human ko tankara existence pai eta help kore gote sense build kore right so it is about collective representation jota ki ame represent karu as a symbol or as a image which is common to everyone in our society so that is collective representation now what is cognitive and collective representation cognitive kon again
कॉग्निशन इज द एक्ट ऑफ नोइंग टेकिंग नोट्स ऑफ थिंग्स राइट धीरे धीरे जोटा कॉग्निशन माने आमर एक्ट ऑफ नोइंग आमर नॉलेज जोटा आम धीरे धीरे जोटा आमको सीखुचंती जोटा आम जानूचु तो दैट इज द एक्ट ऑफ नोइंग टेकिंग नोट्स ऑफ थिंग्स कि जदि ए टेबल टा अच्छे मत मो बापा माँ से समस्ते जो आम टीचर्स मैंने अच्छा से कहते कि ना एमती गोटे जिनस जो अच्छे से गोटे टेबल अच्छे तो दैट इज अ थिंग एंड ग्रेजुअली आई अंडरस्टूड दैट दिस इज अ टेबल इट इज नोन एज टेबल विच इज कमन टू एवरी वन तो सेमती सेमती से कहते कि cognition is the act of knowing taking notes of things it is a mental process through which we receive knowledge about events or happening around us in group situation people talk about these and these thereby increase each other's awareness so jota ki ame kahi parwa gote mere language au jota ki mane ame we receive knowledge about events or happening around us आमको अवेयरनेस दूची थ्रू मैंने एक्सप्रेशन ईच अदर्स आइडियाज तो सेटा होला हमर कॉग्निशन इट इज इदर अ कॉन्सेप्ट और अ कैटेगरी ऑफ थॉट हेल्ड इन अ सफिशिएंटली सिमिलर फॉर्म बाय मेनी पर्संस टू अलाउ इफेक्टिव कम्युनिकेशन तो इट इज इदर अ कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट अच्छी और कैटेगरी ऑफ थॉट अच्छी held in a sufficiently similar form by many person of to allow effective communication so language through a jota effective communication mane ei jo sense ame cognition develop karilu ta jogu ame effective communication karibaru these collective symbols have force because they have jointly created and developed a collective symbols kono it have a force because they have jointly created and developed जमती कि आम बापा ये मैंने ओडिशा रे आम बापा कौचु आमर अंकल किए कि मैंने आम चाचा किए तो से सब आम गोटे गोटे कनसेप्ट आम जाचु सी किए आम जदि आम कहू तो आम आईडेटिफाए कर कि ना या मैंने बाप मैने मोर मैं लाइक बायोलोजिकल फादर आमती मैंने अंकल मैने किए आम चाचा हेले तो ये सब आम सेटा ग्रेजुअल वे रे हमें सेटा जोटा जिनस को जानीचु दैट इज हेला आपनकर कॉग्निशन एंड कलेक्टिव रिप्रेजेंटेशन हेला नेक्स्ट हमें डिस्कस करिवु अबाउट रिलीजन एंड कलेक्टिव रिप्रेजेंटेशन रिलीजन एंड कलेक्टिव रिप्रेजेंटेशन कौन हियर इन रिलीजन हियर मेंशन रिलीजन इज अ रिफ्लेक्शन ऑफ मेन्स रिलेशन विथ सोसाइटी एंड नेचर एंड मोर स्पेसिफिकली रिफ्लेक्शन ऑफ कलेक्टिव रिप्रेजेंटेशन तो रिलीजन इज ऑल्सो फॉर्म ऑफ कलेक्टिव रिप्रेजेंटेशन जो थे कि मैंने सब रिलीजन आप देखिपारे कि रिलीजन जमती कि जो वे आम वर्शिप करुचु तार गोटे प्रोसेस कौन कौन मैंने आमको रूल्स फॉलो करार अच्छे तार गोटे मैंने गाइडलाइन अच्छी तो सही आप भी रिलीजन देखिपारे वेदर इट इज हिंदू और मुसलिम और क्रिश्चियन और सिख और जैनिज्म एनीवन तो आम से देखिपर कि रिलीजन इज अ रिफ्लेक्शन ऑफ मेन्स रिलेशन विथ सोसाइटी एंड नेचर एंड मोर स्पेसिफिकली रिफ्लेक्शन ऑफ कलेक्टिव रिप्रेजेंटेशन तो यहाँ कलेक्टिवली से आईडियाटा जेहेतु डेवलप होती से बिल्ड होता आम देखिपर थ्रू रिलीजन द एसेंस ऑफ रिलीजन इज टू एस्टैब्लिश अ डिविजन ऑफ द वर्ल्ड इंटू टू काइंड्स ऑफ फेनोमेना हियर इन दुर्खाइम्स वे ऑफ दुर्खाइम्स जो स्टडी करिसंती से बही रो ना होची द एलिमेंट्री फॉर्म ऑफ रिलीजियस लाइफ जोटा कि से स्टडी करिसंती 1912 में 1912 में वो उनका बुक एक आया था उसमें वो रिलीजन को स्टडी करने का उनका जो इम्पोर्टेंस है वो स्टडी करने का जो है इम्पोर्टेंस वो बोलते हैं कि इसका जो एसेंस है जो उसको दो काइंड ऑफ फेनोमेना में डिवाइड करना the essence of this study was to divide the world into two kind of phenomena one is sacred and another is profane so whatever is like we feel that it is like very pure hai bahut zyada matlab usko holy mante hain that is very like we give respect we give high value to wo sara aapka sacred ho gaya agar hum log for example agar mandir mein jate hain to mandir में क्या होता है हम लोग चप्पल खोल के जाते हैं दैट इज ऑल
above sacred. That is sacred because of that we remove our sleepers and we go enter into the temple. So it is like whole world in this study of religion. He has divided the whole world into two kind of phenomena. One is sacred and another is profane. Sacred to bata diya. Profane kya hai? Profane kaun achi? Profane is like whatever is not sacred, that is profane. मतलब जो हम नॉर्मल हम लोग हैं जितने भी मतलब जो चीज़ हम सेक्रेट नहीं मानते हैं वो सारा चीज़ आ गया प्रोफेन में. तो एवरीडे को हम प्रोफेन में रखते हैं. नाउ सेक्रेट अगेन वी कैन से लाइक ऑल थिंग्स सेट अपार्ट एज स्पेशल हैव हाई सिंबॉलिक वैल्यू. सोसाइटी डिमांड प्रोफाउंड रेस्पेक्ट टुवर्ड्स देम. सोसाइटी डिमांड्स प्रोफाउंड रेस्पेक्ट टुवर्ड्स देम. तो यहाँ पे सेक्रेट को मतलब ऑल थिंग्स सेट अपार्ट एज स्पेशल बहुत स्पेशल माना जाता है विथ सिम्बॉलिक वैल्यू. उसको वैल्यू दिया जाता है एंड देन सोसाइटी डिमांड्स प्रोफाउंड रेस्पेक्ट टुवर्ड्स देम. एंड लाइक सोसाइटी जो अच्छी से चाहे कि से सेक्रेट जो अच्छी तक को प्रोफाउंड रेस्पेक्ट मिलो. नाउ व्हाट इज प्रोफेन? प्रोफेन इज ऑर्डिनरी थिंग्स विथ नो स्पेशल सिंबल सिम्बॉलिक सिग्निफिकेंस. प्रोफेन हिला जोटा की सैक्रेड नाई जोटा की ऑर्डिनरी थिंग्स अच्छी विथ नो स्पेशल सिम्बॉलिक सिग्निफिकेन्स. तार किसी सिम्बॉलिक सिग्निफिकेन्स ना तार एमती ना कि मैंने बहुत हाईली रेस्पेक्ट देवा दरकार कि हाई वैल्यू देवा दरकार से दरकार नहीं. प्रोफेन आर ऑल ऑर्डिनरी थिंग्स. ओके तो हियर टू अंडरस्टैंड रिलीजन दुर्खाई मेन्शन दैट वन हैज टू अंडरस्टैंड इज सिंपल फॉर्म फर्स्ट. आउ ये से दुर्खाइम स्टडी से कही कि टोटेमिज्म इज द मोस्ट सिंपल एंड एलिमेंट्री रिलीजन. टोटेमिज्म कौन जो नेचर वर्शिप. तो टोटेम से कही कि सबुठ एलिमेंट्री और सिंपल रिलीजन हूँ टोटेमिज्म. यहाँ है आप 12th यूनिट कलेक्टिव रिप्रेजेंटेशन रे जितनी कि ब्रॉडर कॉन्सेप्ट अच्छे से सब मुझे ये आप डाउट अच्छी. ओके तो नेक्स्ट मूव करिबा नेक्स्ट यूनिट को जोटा होची हमरो फॉर्म्स ऑफ सोशल सॉलिडारिटी. एबे के माने ब्रेक नहीं जीवा 5 मिनट्स रो एटा ही लास्ट यूनिट अछि. तापरे अगेन आमे रिवाइज करिबा सब चारटा तीनटा जो ब्रॉडर कांसेप्ट आमे कहिछु से सब रिवाइज करिबा. तापरे नेक्स्ट यूनिट को आमे डिस्कस करिबा. तो एबे ब्रेक नेबा 5 मिनट्स रो. डू यू वांट ब्रेक? Till then, let's take 5 minute break and till then you can revise the things whatever we have discussed. Aur jodi kichhi doubt achi, then you can unmute and tell me whatever doubts are.
ओके लेट्स रिज्यूम द सेशन. सब कोई आ गए? प्रेजेंटेशन जोटा अच्छे देखा जाऊ समस्त এটা আমার এই ব্লকের লাস্ট ইউনিট আছে. শ্যাল বি স্টার্ট? এম আই অডিবল এভরিওয়ান? Shall we start? Am I audible? Yeah, you are audible, ma'am. Okay. So now we will begin the next unit, that is forms of social solidarity. Now we will understand about what is social solidarity, right? So social solidarity kaun sabo to first solidarity mane kaun? सॉलिडरिटी माने होची यूनिटी की इंटीग्रिटी. यूनिटी माने जोटा हमें जो को वेरे हमें निजो को माने गोटे जनो जने अन्य जन सहित किमिति माने से इंटीग्रेटेड फील करूची किमिति से अटैच फील करूची सेटा हला हमर सॉलिडरिटी. सो हियर इन सोशल सॉलिडरिटी वी विल नो अबाउट फॉर्म्स डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ सोशल सॉलिडरिटी. आउ एटा दुर्खाइम कर से बही तंकर द डिविजन ऑफ लेबर जे कि माने 1893 रे जो बही से पब्लिश होई थिले से बही रे से मेंशन करी चंती अबाउट सोशल सॉलिडरिटी. एंड हियर ही हैज एक्सप्लेन्ड अबाउट टू फॉर्म्स ऑफ सॉलिडरिटी. वन इज मैकेनिकल सॉलिडरिटी एंड अनदर इज ऑर्गेनिक सॉलिडरिटी. अगेन नाउ वी विल इन डिटेल वी विल नो व्हाट इज मैकेनिकल सॉलिडरिटी एंड ऑर्गेनिक सॉलिडरिटी कौन. राइट, mechanical solidarity is a form of social interdependence based on commonly shared belief and strong group identity which is based on the division of labor. So mechanical solidarity kaun, it is a form of social interdependence based on commonly shared belief and strong group identity. So eta ame pai pariba ame jota kali jo Karl Marx ko theory re ame जो स्टेजेस डिफरेंस स्टेजेस ऑफ सोसाइटी की अलग अलग जो सोसाइटी हमें स्टडी करा आप रिकॉल जदि करें तो से आमर प्रिमिटिव सोसाइटी थिला. प्रिमिटिव सोसाइटी रे कौन से मैंने जहाँ भी करूँ सब सब जिन कॉमन वे रे चलू था तो से मानकर जो इवेन मोड ऑफ प्रोडक्शन अच्छे से कॉमन वे रे चलू था. समस्त जो स्किल अच्छे से कॉमन दरकार तो से टाइप रो यूनिटी फिलिंग अच्छे से टाइप रो सॉलिडेरिटी अच्छे सही टाइप रो सॉलिडेरिटी को मैकेनिकल सॉलिडेरिटी कहती. इट इज अ सॉलिडेरिटी ऑफ रिजेम्बलेंस और सेमनेस बिटवीन मेंबर्स. इट इज सीन इन द सिंपल सोसाइटी और ट्राइबल सोसाइटी. सिंपल सोसाइटी और ट्राइबल सोसाइटी रेटा देखा जाए कलेक्टिव कॉन्शियसनेस इज हेल्ड सुप्रीम इन द सिंपल सोसाइटी. इट इज इन सिंपल सोसाइटी कलेक्टिव कॉन्शियसनेस जोटा अच्छी सुप्रीम हेल्ड करा जाए. तो इट वॉज about mechanical solidarity. Now next is we will know about organic solidarity. Organic solidarity, it is a form of social interdependence based on differentiation. Differentiation ki specialized division of labor. So eita kono ame jota organic society organic solidarity re amara jo interdependence achi seta because of differentiation achi because of specialized skill achi. Jemti in industrial society kono जदि जड़े इंडस्ट्री रे काम करुच्छे तो इंडस्ट्री रे गोटे सिस्टम था. सिस्टम रे अलग अलग स्किल दरकार जमती किए मशीन ऑपरेट करुच्छी किए जो जो अकाउंट अच्छी मैंने हैंडल करुच्छी के आसला इनकम के कौन जिनस खर्च हो सब जड़े हैंडल कर तो ये अलग अलग स्किल दरकार अलग अलग मेम्बर मानक तो वे रे जो टाइप रो इंटरडिपेंडेंस डेवलप हुए सेटा होची आपनकर ऑर्गेनिक सॉलिडरिटी.
दिस टाइप ऑफ सॉलिडारिटी डेवलप्स आउट ऑफ डिफरेंसेस बिटवीन इंडिविजुअल इंडिविजुअल मानकर जो डिफरेंसेस अछि सेथिरे से इट डेवलप होची इट इज अ प्रोडक्ट ऑफ इंक्रीजिंग इन डिवीजन ऑफ लेबर इट इज अ प्रोडक्ट ऑफ इंक्रीजिंग इन डिवीजन ऑफ लेबर डिवीजन ऑफ लेबर रे इंक्रीज हेबा जोगु ए टाइप रो ऑर्गेनिक सॉलिडारिटी एग्जिस्ट करूची हियर द इंडिविजुअल डज अ वर्क डिफरेंट फ्रॉम अनदर येट दे आर बाउंड टू ईच अदर एंड टू द सोसाइटी ऑर्गेनिक सॉलिडारिटी इज अ मार्क ऑफ इंडस्ट्रियल सोसाइटी तो जोटा मुझे एक्सप्लेन करी इंडस्ट्रियल सोसाइटी रे अलग अलग स्किल दरकार आउ अलग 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 माने लोक मानकर डिफरेंशिएशन डिफरेंट वे ऑफ हैंडलिंग वर्क अछि तो एथरे कोन हुए तो एथरे कोन हुए एथरे से माने जदी जदी अकाउंटेंट अछि तो से तो मैकेनिक ता सागरे भी तो तारो लिंक अछि ना लूटे सिस्टम रन करया पे ता ऊपर भी से डिपेंडेंट अछि तो अलग अलग जोटा स्किल लोक मानन कर अछि समस्त जण को ऊपर की अन्य जण को ऊपर निर्भर अछंती सेई टाइप रो जो सॉलिडारिटी क्रिएट होछि सेटा अपन को ऑर्गेनिक सॉलिडारिटी तो एथरे अगेन इन सोशल सॉलिडारिटी दुर्खाई मेंशनड अबाउट द law to protect social solidarity ko protect kariba pai se kahi chanti ki alga alga society re alga alga mechanical alga alga social solidarity re beta prakar law exist karuchi seita kon ame janiba to kon kon law achi Durkheim observed two main type of law which protect social solidarity one is repressive law another is restitutive law repressive law kon jota ki penal law kuanti ta alga ye re It is based on the principle of tit for tat. A principle tit for tat ro jo principle achi sei principle re eta base kare. It is strong. It is the strong reaction of collective consign. It is the index of mechanical solidarity. So mechanical solidarity ki simple society or tribal society re kon hue sei society re jodi kehi kichi se mane jodi crime karanti sei time re kon hue sei से क्राइम को से टॉलरेट करी परंती नहीं तो से कौन करंती से तांकर गोटे से सोसाइटी रे से गोटे क्राइम करबा पई गोटे पनिशमेंट से कहि चांती से पनिशमेंट कोन से पनिशमेंट जोटा की माने तांकु जेमती हेले भी दिया जीव तो जेमती जदी इमेजिन करी परु चंती तो इमेजिन करंतु गोटे ट्रैवल सोसाइटी रे जोथिरे की जणे लोक चोरी करी छु तो चोरी करी छी तो सेठी जोटा पंचायत से रहइबो तो सेठी जो मुख्य रहइबो से कोन करइबो तारो ही जो रूल थाए सेटा से माने एप्लीकेबल इट इज एप्लीकेबल टू द होल ट्राइबल पीपल तो सेठे जदी से क्राइम करू छी तो तारो हाथ कटिबो की कोन करइबो तो सेटा से सेई टाइप रो जोटा अछि ताकु जिमती हेले भी पनिशमेंट देबार अछि तो दैट काइंड ऑफ लॉ इज नोन एज रिप्रेसिव लॉ हैला so it is the index of mechanical solidarity to eta huchi index of mechanical solidarity re jo type of law exist karuchi seta huchi apankar repressive law now next is restitutive law kara eta another word re ami kahi pariba taku civil law or compensatory law its purpose is readjustment or compensate or returning to individual which has been taken away from him or her rather than punishment so restitutive law re kon ethi se mane sei vere jo crime karuche sei vere taku jemti crime karuche semti punishment deba emti emti tankara mentality nai ei law re achi ki tanku mane jo punishment karuche maybe because of some reason that person has done the like crime तो से यार पर्पस अछि री एडजस्टमेंट ताकु माने किमिति से कंपनसेट करि परिबो किमिति से पुनी से बैक टू सोसाइटी आसि परिबो से टाइप रो जो लॉ अछि सेटा दैट इज नोन एज रेस्टिट्यूटिव लॉ तो एथरे हम देखि परिबो जेमति कि कमर्शियल लॉ हेला एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ हेला कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ हेला दैट ऑल कम अंडर दिस कैटेगरी इट इज प्रीवलेंट इन द इंडस्ट्रियल सोसाइटी वेयर ऑर्गेनिक सॉलिडारिटी प्रीडोमिनेट तो एटा आमे देखी परिबा इंडस्ट्रियल सोसाइटी रे ए टाइप रो लॉ आउ ऑर्गेनिक सॉलिडारिटी जोथिरे आमे देखु जोंती तो दिस वाज ऑल अबाउट फॉर्म्स ऑफ सोशल सॉलिडारिटी एटा होची आपनकर बही रे भी एटा दिया हेची
कौन डिस्टिंक्शन अच्छी बिटवीन मैकेनिकल सॉलिडरिटी एंड ऑर्गेनिक सॉलिडरिटी कौन स्ट्रक्चरल माने को बेसिस रे डिस्टिंक्शन अच्छी से सब मेंशन करा हेची एटा आपन देखि पारु थिबे जो पीपीटी अच्छी एथिरे फर्स्ट रे स्ट्रक्चरल बेसिस कौन मैकेनिकल सॉलिडरिटी और ऑर्गेनिक सॉलिडरिटी रे बेस्ड ऑन द स्ट्रक्चरल बेसिस कौन डिफरेंसेस अच्छी इन मैकेनिकल सॉलिडरिटी वी कैन फाइंड लाइटनेस इन ऑर्गेनिक सॉलिडरिटी वी कैन मींस जो सॉलिडरिटी अच्छी सेटा डिफरेंसेस जोगु एग्जिस्ट करूची और मैकेनिकल सॉलिडरिटी रे इटा लाइटनेस जोगु एग्जिस्ट करूची तो एटा जो लाइटनेस जो मैकेनिकल सॉलिडरिटी रे स्ट्रक्चरल बेस कोना इटा लेस डेवलप्ड सोसाइटी और ऑर्गेनिक सॉलिडरिटी रे कोना इटा एडवांस सोसाइटी तो बेसिस सेकंड होची आपनकर सेगमेंटल टाइप इट इज अ सेगमेंटल टाइप फर्स्टली बेस्ड ऑन क्लैन देन ऑन टेरिटरी और इटा ऑर्गेनाइज्ड अच्छी वेयर इज ऑर्गेनिक सॉलिडरिटी जोटा कि फर्स्टली फ्यूजन ऑफ मार्केट्स एंड लेटर डेवलपमेंट ऑफ सिटीज तो इटा इटा गोटे ऑर्गेनाइज्ड वे रे अच्छी इटा माने अनऑर्गेनाइज्ड वे रे अच्छी सेगमेंटल टाइप रे अच्छी आउ तापरे से कहि छंती डिफरेंशिएट करि परबा हमें कि मैकेनिकल सॉलिडरिटी रे लेस वॉल्यूम ऑफ इंटरडिपेंडेंस अच्छी वेयर एज इन ऑर्गेनिक सॉलिडरिटी रे हाई वॉल्यूम ऑफ इंटरडिपेंडेंस अच्छी तो हमें इमेजिन जदी करूछु तो इमेजिन करि परबा जदी हमें इमेजिन करूछु गोटे प्रिमिटिव सोसाइटी की ट्राइबल सोसाइटी सेठी जोठी कि सेम स्किल आउ सेम लोक माने सेम टाइप रो लोक माने अछंती आउ से टाइप रो कम्युनिटी फीलिंग अछि से टाइप रो जो इंटरडिपेंडेंस होची सेटा बहुत लेस वॉल्यूम रे थाए जेते बेरे कि माने ऑर्गेनिक सॉलिडरिटी रे हाई वॉल्यूम ऑफ इंटरडिपेंडेंस थाए बिकॉज़ ऑफ देयर डिफरेंट डिफरेंट स्किल्स तो जेहेतु तांकर डिफरेंट डिफरेंट स्किल्स जाने लोक को अलगा मानकर स्किल जानी परिवानी तो सेतरे हाई वॉल्यूम ऑफ इंटरडिपेंडेंस थाए नेक्स्ट इज रिलेटिवली लो वॉल्यूम ऑफ पॉपुलेशन एटी इन मैकेनिकल सॉलिडरिटी वी कैन फाइंड दैट इन प्रिमिटिव सोसाइटीज और ट्राइबल सोसाइटी आम देखी पारिबा ए टाइप रो जो सॉलिडरिटी एग्जिस्ट करे सेटा बिकॉज़ ऑफ द रिलेटिवली लो वॉल्यूम ऑफ पॉपुलेशन एटी रे आपने आपन देखी पारिबे लो वॉल्यूम ऑफ पॉपुलेशन अछि जेते बेले कि ऑर्गेनिक सॉलिडरिटी रे रिलेटिवली हाई वॉल्यूम ऑफ मॉरल एंड मटेरियल डेंसिटी अछि ठीक अछि नाउ नेक्स्ट टाइप्स ऑफ नॉर्म्स नॉर्म्स कौन कौन अच्छी हमें डिस्कस करूँ मैकेनिकल सॉलिडरिटी रे आप रिप्रेसिव सैंक्शंस अच्छी जोटा कि पेनल जो पेनल लॉ कहा जाए अनादर वे रे जो लॉ एग्जिस्ट करे दैट इज टिट फॉर टैट जो मैंने जमती करमती पनिशमेंट भी देवार अच्छी तो से टाइप रो सैंक्शन अच्छे से टाइप रो जो नॉर्म्स एग्जिस्ट करे से आपंकर मैकेनिकल सॉलिडरिटी रे कि आम ट्राइबल सोसाइटी कि सिंपल सोसाइटी और प्रिमिटिव सोसाइटी रे सेमती टाइप रो लॉ एग्जिस्ट करे आउ ऑर्गेनिक सॉलिडरिटी रे कौन रेस्टिट्यूटिव सैंक्शंस अच्छी जोटा कि कोऑपरेटिव कमर्शियल एडमिनिस्ट्रेटिव कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ रे आम देखी पारिबा जोटा कि इंडस्ट्रियल सोसाइटी रे अच्छी हेलो तो एटा एटा होची द्वितीय टाइप ऑफ नॉर्म्स वेयर वी कैन से लाइक रिप्रेसिव सैंक्शंस आर बिलोंग्स टू मैकेनिकल सॉलिडरिटी एंड रेस्ट्रिक्टिव सैंक्शंस बिलोंग टू द ऑर्गेनिक सॉलिडरिटी ऑफ सोसाइटी सो नेक्स्ट इज फॉर्म्स ऑफ कलेक्टिव कंसेंस कौन यहाँ एटी इन मैकेनिकल सॉलिडरिटी रे वी कैन फाइंड हाई वॉल्यूम हाई इंटेंसिटी हाई डिटर्मिनेंट्स एब्सोल्यूट कलेक्टिव तो ए टाइप रो आम कलेक्टिव कंसाइन देखी पारिबा जो थे कि मैकेनिकल सॉलिडरिटी रे बहुत माने हाई वॉल्यूम थाए इंटेंसिटी बहुत हाई थाए डिटर्मिनेंट्स हाई थांती एब्सोल्यूट कलेक्टिव गोटे माने एब्सोल्यूट कलेक्टिव थाए वेयरएज इन ऑर्गेनिक सॉलिडरिटी रे आम देखिबा लो वॉल्यूम अछि लो इंटेंसिटी अछि लो डिटर्मिनेंट्स अछि तो एटा आम सेटा डिफरेंशिएट करि पारिबा ऑन द बेसिस ऑफ फॉर्म्स ऑफ कलेक्टिव कंसाइन देन कंसेंट ऑफ कंटेंट ऑफ कलेक्टिव कंसाइन रे कौन highly in mechanical solidarity we can say that it's highly religious attaching supreme value to society concrete and specific so it in mechanical solidarity or simple society we can find that the content of collective consent is very highly religious supreme value of society ko attach kare and it is very concrete and specific whereas in organic solidarity re ame dekhi pariba content of collective consent kon human oriented achi basically it is more on like human oriented individual ko besi kon value diyanti attaching supreme value to individual and abstract and general achi to eta hochi apnankara content with this I end the overall like topics
ऑफ और द सेंट्रल आइडियाज ऑफ इमेल दुर्खाइम सेटा सरिला एबे आपनकर किछि डाउट अछि एबे आपण माने मते कहिबे ओ मु माने सही हिसाब रे मु जानि परिबे आपण माने केते कोन पढ़ी चंती केते कोन बुझी चंती आ जदि मते किछि रिपीट करिवार अछि सेटा भी मते कुहंतु रिवाइज करिवे ओथरे जो चारटा यूनिट आमे डिस्कस करिलु चारटा जो सेंट्रल आइडियाज आमे डिस्कस करिलु इमेल दुर्खाइम करो सेटा आमे अगेन आमे रिवाइज करिवा बिफोर दैट आई वांट यू टू गिव योर एक्सप्लेनेशन आई वांट यू टू इंटरैक्ट आपण माने जहां अच्छी डाउट जहाँ जोटा भी मानते कहार अच्छे से आपारे कहतु आम नेक्स्ट ये कहू जीबा ओवरऑल तीनटा ब्लॉक रे जहाँ जहाँ जो भी टॉपिक थिला सब आमे कवर कर सारीचु तीनटा ब्लॉक रे अगेन माने आउ थरे रिविजन करिवा परे आउ जदी आपन बही मटेरियल जोटा पढ़ु चंती सेटा जदी पढ़ु चंती ताहले सब डाउट क्लियर हे जाइथिबो आउ जदी हेनी ताहले आपन माने मते क्वेश्चन करि परिबे And if anyone wants me to explain in Hindi, you can that also you can say. तो मैं हिंदी में भी explain कर दूंगी अभी हमारे पास time है आप लोग सब सुन रहे हैं या सब चले गए यस मैम आर यू देयर हां अनीता यस मैम तो ओवरऑल किसी डाउट अच्छी मैम जो तीन प्रकार आत्महत्या लिखा है जी तीन प्रकार आत्महत्या हां हां यस मैम तो सेटा कौन सेटा माने कौन सेटा किसे जानी आत्महत्या तो आत्महत्या तीन ही प्रकार आत्महत्या कौन आत्महत्या तांकर जोटा अच्छी सेटा गोटे से दुर्खाइम स्टडी करी चंती तीन ही प्रकार जोटा कोई चंती सेटा होची आपनकर जो अलगा अलगा जो माने सोसाइटी रो जो समाज रो जो इन्फ्लुएंस अच्छी ता जो काइंड रो जो वे रे से माने सुसाइड करछंती आत्महत्या करछंती सेटा अलग अलग प्रकार से आत्महत्या कहि चंती तो सेही थरे जोटा मु माने एक्सप्लेन करी छी माने एक्चुअली माने तीन प्रकार रो आत्महत्या ना माने तांके सोसाइटी अनुसार सेटा को आत्महत्या बोल तीन प्रकार को आउछी सोसाइटी रो इन्फ्लुएंस जो आत्महत्या करी चंती ताकू से कहि चंती तीन चार प्रकार एक्चुअली तीन नहीं चार प्रकार आत्महत्या तो मु गोटे चेष्टा करू छी गोटे डायग्राम थ्रू रे आपन को बुझेबी जदि स्क्रीन देखा जाऊ छी तो मु कहि दउ छी गोटे सेकंड Thank you.
ଏଇଟା ଦେଖା ଯାଉଛି ନାଇଁ ମ୍ୟାମ୍ ଟିକେ ଯୋଉ ଆସୁଛି ଯେ ହାତ ଟାଇପ୍ ଏବେ ଦେଖାଯାଉଛି ନାଇଁ କ୍ଲିୟର ହଉନି ଗୋଟେ ଆଚ୍ଛା ମାନେ ନିଜେ ନିଜେ ଆପଣ ମାନେ ଡାଇଗ୍ରାମ କରିପାରିବେ ନା ଚାରିଟା ଏରୋ କରନ୍ତୁ ମୁଁ ପିପିଟିରେ ହିଁ ମୁଁ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛି କରିଦେବା ପାଇଁ ଗୋଟେ ସେଇଥିରେ ମୁଁ ଏବେ କହିଲି ସୁଇସାଇଡ଼ରେ ସେ ଦୁଇଟା କାରଣ କହିଛନ୍ତି ସୁଇସାଇଡ଼ କରିବା ପାଇଁ ଦୁଇଟା କାରଣ ଅଛି ସେଇଟା ହେଉଛି ଆପଣଙ୍କର ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନ୍ ଆଉ ରେଗୁଲେସନ୍ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନ୍ ଆଉ ରେଗୁଲେସନ୍ ଏମିତି କରିକି ଲେଖନ୍ତୁ ମୁଁ କରୁଛି ଡାଇଗ୍ରାମ ଏଇଠି ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନ୍ ରେଗୁଲେସନ୍ ହଁ ଏଇଠି ଏଇ ଏଇ ପଏଣ୍ଟରେ ଏଇ ପଏଣ୍ଟରେ ରେଗୁଲେସନ୍ ଆଉ ଏଇଠି ଯେମିତି ଦୁଇଟା ଦୁଇଟା ପଏଣ୍ଟରେ ରେଗୁଲେସନ୍ ଏଇ ଏଇ ଗୋଟିଏ ସେକେଣ୍ଡ ହେଇଯାଉଛି ଯୋଉ ଗୋଟିଏ ଲାଇନ୍ କରିଲୁ ନା ଏମିତି ଲାଇନ୍ ମୋର ମୋର ସ୍କ୍ରିନ୍ ଦେଖାଯାଉଛି ପିପିଟିର ପିପିଟିରେ ଯୋଉଟା ଦେଖାଯାଉଛି ନା ଗୋଟିଏ ଯୋଉଟା ଲାଇନ୍ ଅଛି ସେଇ ଲାଇନ୍ରେ ଗୋଟିଏ ଜାଗାରେ ଆପଣ ଲେଖିଲେ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନ୍ ଗୋଟିଏ ଜାଗାରେ ରେଗୁଲେସନ୍ ଲେଖିଲେ ରାଇଟ୍ ଗୋଟିଏ ଗୋଟିଏ ପୁରା ଲାଇନ୍ରେ ତ ଗୋଟିଏ ଲାଇନ୍ ଉପରରେ ଲେଖନ୍ତୁ ଏକ୍ସେସ୍ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନ୍ ଦେଖାଯାଉଥିବ ତ ଏଇଟା ଯୋଉଟା ଲେଖୁଛି ସେଇଟା ନୋଟ୍ କରନ୍ତୁ ତାପରେ ଡିଟେଲରେ ଆମେ ୱିଥ୍ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ୍ ବୁଝିବା
रे दुर्खाइम कही चंती कि जोटा भी अमर जो सोसाइटी रे जो सुसाइड हुए ना सेटा एक्चुअली हुए बिकॉज ऑफ द एक्सटर्नल फैक्टर नॉर्मली कौन आमर धारणा अच्छी आम भाव कि सुसाइड जोटा हो बिकज मैंने आमर जो जो थॉट डेवलप होती आम लोक मैंने आत्महत्या निजर चिंता जो निजर जो चिंताधारा अच्छी जो राइट तो ये से कहते कि एमती ना दुर्खाइम कहते कि से निजर चिंताधारा सुसाइड करती रादर इट इज ऑल बिकॉज़ ऑफ़ द एक्सटर्नल फैक्टर कौन अच्छी जमती कि बाहर जो मानते इनफ्लुएंस जहाँ जहाँ जो हूँ जो जड़े लोक सुसाइड करे आत्महत्या करे तो कौन टाइप इन्फ्लुएंस हुए दैट इन्फ्लुएंस कैन बी योर इंटीग्रेशन एंड रेगुलेशन इंटीग्रेशन माने माने बहुत बेसी अटैच हो जा भाव कि जड़े पुओ जड़े झील को पसंद करुच्ची आउ जेहेतु मैंने से इतनी से इंटीग्रेटेड अच्छी एते अटैच अच्छे से झील प्रति कि से झील को भाव तार देह खराब हो गला से हॉस्पिटल रे अच्छी उसे मरवाप मानते जाऊँगी तो से टाइम से पुओ जदि सुसाइड कमिट करुच्ची तो से टाइप जो सुसाइड है बिकज ऑफ एक्सेस इंटीग्रेशन बहुत अटैचमेंट है आईपाई से सुसाइड करेगा तो से आपंकर लिखाई कि सुसाइड हैज अ डिफरेंट फॉर्म्स अलग अलग टाइप फॉर्म्स अच्छी अलग अलग टाइप अच्छी तो गोटे टाइप है बिकज ऑफ एक्सेस इंटीग्रेशन बहुत बेसी अटैचमेंट जो सुसाइड कमिट करवा सही आपंकर नोन एज अल्ट्रुइस्टिक सुसाइड अल्ट्रुइस्टिक सुसाइड कहते सेकेंड है आपंकर अलग टाइप जो सुसाइड जो करती बिकज ऑफ लैक ऑफ इंटीग्रेशन कौन मानते किसी अटैचमेंट हेबनी क्या प्रति किसी भी अटैचमेंट ना आमती लगे कि मु आइसोलेटेड अच्छी काली जमी आम डिस्कस कर थ्योरी रे कि एलिनेशन फील करवा निज जो जगार काम करती से काम प्रति मान इच्छा न रखिक भी कम करवामती लगे कि ये मोर काम ना ये मोर रहा जगह ना तो से टाइप एलिनेशन फील करी जो टाइप सुसाइड करती सही आपंकर लैक ऑफ इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन आउ टाइप सुसाइड कमिट करवा और ताकू कुहा जाए इगोइस्टिक सुसाइड यार एग्जांपल दे हेबो जमती कि से वर्किंग क्लास जो एलिनेशन फील करुच्ची मैंने कहा प्रति भी किसी अटैचमेंट ना ना रिलीजन प्रति ना कम्युनिटी प्रति ना फैमिली प्रति किसी भी कहा सहित तो किसी अटैचमेंट ना और सुसाइड कमिट करवा जमती कि जो छुआ मैंने फेल हो गले आउ जदि भल नंबर आने फेल हो गले तो किसी क्या प्रति अटैचमेंट ना से मैंने लोनली फिल करेंगे और सुसाइड करेंगे तो से टाइप आम कहीपर दैट इज बिकज अफ द लैक अफ इंटीग्रेसन आक अफ इंटीग्रेसन जो से सुसाइड कमिट कर नेक्स्ट है आपंकर रेगुलेशन रेगुलेशन जो किसी लोक सुसाइड करमती बहुत एक्सेस रेगुलेशन मानते पूरा रेगुलेशन निज अधीन करू रखा जो जो मैंने टॉयलेट कर पारे नहीं से हिसाब से सुसाइड करेंगे तो जमती कि मानने भाव जन को जड़े सर्वेन्ट रखिंट घर आकु बहुत कम करुँच बहुत रेगुलेशन रे रखुं क्या मैंने अगर संगे मिसामिशी करने दौना बहुत बेसी रेगुलेशन अच्छी तो से टाइप रही से सर्वेन्ट जब सुसाइड कमिट करुच्छी कहते आम एक्सेस रेगुलेशन एंड दैट इज नोन एज फैटालिस्टिक सुसाइड ओके तो नेक्स्ट इज लाइक अगेन बिकॉज़ ऑफ रेगुलेशन आउ अच्छी कि लैक ऑफ रेगुलेशन किसी रूल रेगुलेशन नहीं आउ सही टाइप रही कहीं लोक मैंने सुसाइड करती एनोमिक सुसाइड लैक ऑफ रेगुलेशन कौन एमती मानते भावी पारे कि मैं एमती तो किसी ना कि लैक ऑफ रेगुलेशन और सुसाइड करवा किंतु एमती अच्छी जमी लैक ऑफ रेगुलेशन जमी बड़ बड़ मानने कैपिटलिस्ट मैंने अच्छा जो मानकर मानते बहुत पैसा अच्छी किंतु किसी रेगुलेशन ना तार जो जोटा भी मानते पैसा जदि बुड़ी गला तो तार किसी रेगुलेशन ना से टाइप जब सडनली से मैंने बैंक्रप्टेड हो गले आदि से सुसाइड कमिट कर तो सीटा आसा आप एनोमिक सुसाइड तो ये अनिता क्लीयर है यस मैम आउ किसी डाउट अच्छी अन्य मान को क्या मैम जो गोटे द एलिमेंटरी फॉर्म्स ऑफ रिलीजियस लाइफ हाँ
एलिमेंट्री फॉर्म ऑफ रिलीजियस लाइफ सेटा गोटे बही अच्छी एमएल दुर्खान करो हां तार कौन पचारु चंदी माने सेटा एक्चुअली का ऊपर माने धर्मीय जीवन माने कोन तार प्राथमिक जीवन माने कोन सेटा माने को टॉपिक ऊपर बेस होची सेटा माने एक्चुअली कोन आमे सेटा तांकर एलिमेंट्री फॉर्म ऑफ रिलीजियस लाइफ रे अगेन जो दुर्खाइम अछंती से कहि छंती कि आमको जदि फैक्ट जानिबार अछि जदि आमको जानिबार अछि कि रिलीजन थ्रू रे आमे जो जिनसटा जानिबा पई चेष्टा करछु सेटा होछि आमको जानिबा दरकार कि रिलीजन रो एक्जिस्टेंस कोन ता प्रति जोटा माने कोन कहिबी ता प्रति जोटा जो सोसाइटी रे जो फंक्शन होछि सेटा जानिबा तो मेन हूँ तंकर रिलीजन रिलीजन रे से कहते कि सब मानते पूरा दुनिया ना दुई मानने भाग अच्छी दुई डायमेंशन अच्छी तार गोटे हूँ गोटे डायमेंशन हूँ आपंकर ये सैक्रेड और अन्य डायमेंशन हूँ प्रोफेन तो जोटा भी मानते सैक्रेड रिलीजन से यह ही कहते कि सब रिलीजन गोटे सैक्रेड अच्छी गोटे प्रोफेन अच्छी गोटे मानते गोटे जिनस को आम बहुत ज्यादा प्योर मानु बहुत हाई आम रेस्पेक्ट हाईली रेस्पेक्ट दौ बहुत वैल्यू करुचु आउ गोटे मानते अलग डायमेंशन अच्छी कि पूरा नॉर्मल मानते ऑर्डिनरी वे ऑफ लिविंग तो सेटा ही से चाहते कि कमी मानते सोशियोलॉजी वे रे कमी मानते रिलीजन फंक्शन करुटा जानवाई से स्टडीटा ही तो सेटा भी तांकर गोटे स्टडी अच्छी आउ तांकर गोटे बही रे सेटा आसी एलिमेंट्री फॉर्म ऑफ रिलीजियस लाइफ क्लियर है ना आउ कौन डाउट मैम जो क्लास उड़ा यूट्यूब रे डाउनलोड होने की क्लास क्लास डाउनलोड हो जी ना तारा रिकॉर्डिंग अपनों मन को पढ़ा जाऊँ ची सेटा जो आपने जो व्हाट्सएप रे पठोसले सेटा तो शो होने पीपीटी शो होसी किंतु वीडियो टा शो होने रिकॉर्डिंग सेटा आपनो पानीग्राही सांग को कहि परिबे कि कोन पे शो होनी लैपटॉप रे सेटा शो होची आपन को पखरे सेटा सॉफ्टवेयर से ऐप ता रही नथिबो सेति पई से शो करि परुनी हले सब तो शो होची सेटा प्रॉब्लम होची आगरु यूट्यूब रे सब सेंड कर दे दिना सर तो सेटा देखिया सुविधा हो अकाउंट से बहुत अच्छा बहुत कम छुआ मैंने भी अटेंशन न देले मते भी तो इंटरेस्ट है पनी ना कहां को पड़े मुझे क्लास मिस करे ना जति क्लास सब ऊपर खाली इमरजेंसी आसी गला ना तो हॉस्पिटल जाओ ऊपर मो कंडीशन भी बहुत खराब हूं बस ही भरुनी फिर भी क्लास कर अच्छा अच्छा चले भी आपो आपो ना से जदी लैपटॉप रे खोली भरु चंती लैपटॉप रे सॉफ्टवेयर अछि सेठी आपन देखि परिवे नहले कोन अपना पीपीटी रो ही पढ़ी परिवे जहाँ पीपीटी दिया है जी नहीं सेम तो किसी ने बुक से तो आठ पर की मैंने अपना पीपीटी एक पर की मुझे तक पढ़ो जीजे क्लास तो सिर्फ पढ़ी नहीं था वाता क्लास तो सिर्फ पांच दिन मतलब प्रॉब्लम हो गई क्लास अपना सुनी परिवे से लिंक तो लैपटॉप पे ओपन करों तो ना हले पानीग्राही सांग को कौन तो से जदि अलग वेरे किसी दे ही परिवे तांको पकड़े ही सब रिकॉर्डिंग रहो जी एमपी कौन सुसाइड तो सुसाइड नॉर्मली सुसाइड करियो तो तीनी टाइप रो सुसाइड ना के अछि कोई संति तंकर फर्स्ट जोटा हमें पढिलु हमें बे तंकर दुर्खाइन करो आईडिया होछि कि को भी जिंस ना इंडिविजुअल जने मनिसर निजर न थाए सब जिंस मनिस बाहरे थाए तो जहां भी जदी सुसाइड भी होछि सेटा भी मनिस
ନିଜ ଯୋଗୁ କରେନି, ସେଇଟା ବି ଯେହେତୁ ସୋସାଇଟି ତାକୁ ଇନ୍ଫ୍ଲୁଏନ୍ସ କରେ, ଫୋର୍ସଫୁଲି ହୁଏ। ହଁ ଫୋର୍ସଫୁଲି ନାହିଁ, ଫୋର୍ସଫୁଲି ନାହିଁ, ତାକୁ ମାନେ ସେ ଯେହେତୁ ପ୍ରଭାବ ସୋସାଇଟି ସମାଜର ପ୍ରଭାବ ତା ଉପରେ ପଡ଼େ, ସେଥିପାଇଁ ସେ ସୁଇସାଇଡ୍ କରେ। ତ ଯାହା ବି ଅଛି ସେ ତାଙ୍କର ମେଜର ଯୋଉ କନସେପ୍ଟ ଅଛି ଦୁର୍ଖାଙ୍କର, ସେ କହୁଛନ୍ତି କି ଯାହା ବି ଅଛି ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲର ନିଜ ଭିତରେ ନଥାଏ, ସେଇଟା ସବୁ ମାନେ ସୋସିଆଲ ଫ୍ୟାକ୍ଟ ଅଛି, ସବୁ ଯୋଉଟା ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଏକ୍ସଟର୍ନାଲ ଟୁ ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲ। ତ ସେ ତା ଯୋଗୁଁ ହିଁ ଯଦି ସୁଇସାଇଡ୍ ବି ସେ ଥିଓରି ଯୋଉଠି ଲେଖିଛନ୍ତି, ସେ ବି କହୁଛନ୍ତି ସେଇଥିରେ କି ସବୁ ଜିନିଷ ଯୋଉଟା ଅଛି ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲ ମେଣ୍ଟାଲିଟିରେ ନାହିଁ, ସେଇଟା ବାହାର ଇନ୍ଫ୍ଲୁଏନ୍ସ ଯୋଗୁଁ ହେଉଛି। ଆଉ ସେଇଟା ଦୁଇ ପ୍ରକାର ଇନ୍ଫ୍ଲୁଏନ୍ସ ହେଇଥାଏ, ଗୋଟିଏ ହେଇଥାଏ କି ବେଶୀ ମାନେ ଆଟାଚମେଣ୍ଟ ହେଇକି, ଆଉ ସେକେଣ୍ଡ ହେଇଥାଏ କି ମାନେ କିଛି ରେଗୁଲେସନ ନଥିବ, ମାନେ ରେଗୁଲେସନ ଯୋଗୁଁ। ତ ୱେଦର ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଲାଇକ୍ ବେଶୀ ବି ହେଇପାରେ କମ୍ ବି ହେଇପାରେ, ତ ତା ପାଇଁ ସୁଇସାଇଡ୍ କରନ୍ତି। ତ ସେ ତାଙ୍କର ମେନ୍ ଯୋଉଟା ସବୁ ଯେତିକି ଥିଓରି ପଢ଼ିବେ ସେଇଥିରେ ମେନ୍ ସେ କହିଛନ୍ତି କି ତାଙ୍କର ଯୋଉ ମାନେ ସେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାନ୍ସ ଦେଇଛନ୍ତି, ଗୋଟିଏ ତ ମେଥଡ୍ କେମିତି ୱେରେ ଆମେ ଷ୍ଟଡି କରିବା, ଆଉ ସେକେଣ୍ଡ ହେଉଛି ତାଙ୍କର ଫ୍ୟାକ୍ଟ, ସୋସିଆଲ ଫ୍ୟାକ୍ଟର ଇମ୍ପୋର୍ଟାନ୍ସ ସେ ଦେଇଛନ୍ତି କି ଆମର ଯାହା ବି ଅଛି ସୋସିଓଲୋଜିରେ ଆମେ ସେ ସୋସିଆଲ ଫ୍ୟାକ୍ଟକୁ ଷ୍ଟଡି କରିବା, ଆଉ ସେ ସୋସିଆଲ ଫ୍ୟାକ୍ଟରେ କ'ଣ ଷ୍ଟଡି କରିବା, ୱାଏ ଆଣ୍ଡ ହାଉ। ତ ସେଇଟା ହିଁ ସେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାନ୍ସ ଦେଇଛନ୍ତି, ଆଉ ଯାହା ବି ଥିଓରି ତାଙ୍କର ୱେଦର ଇଟ୍ ଇଜ୍ ରିଲିଜିଅନ୍ କି ତାଙ୍କର ସେ ସୁଇସାଇଡ୍ ହେଲା, ଡିଭିଜନ ଅଫ ଲେବର ହେଲା, ସୋସିଆଲ ସଲିଡାରିଟି ହେଲା, ସବୁରେ ଆପଣ ସିମିଲର ପ୍ରକାରର ଗୋଟେ ଟାଇପ୍ର ମେଥଡ୍ ଦେଖିପାରିବେ, ଆଉ ତାଙ୍କର ସେ ୱେରେ ଷ୍ଟଡି ଦେଖିପାରିବେ। ତ ଆଇ ଥିଙ୍କ ଅନିତା ଓଝା ତାଙ୍କର କ୍ଲିଅର ହେଇଯାଇଛି ଡାଉଟ, ଆଉ ଅନ୍ୟମାନଙ୍କର କିଛି ଡାଉଟ ଅଛି? ଅନ୍ୟମାନଙ୍କର କିଛି ଡାଉଟ ଅଛି ନା ସବୁ ବୁଝିଗଲେ? ଅନ୍ୟମାନଙ୍କର କିଛି ଡାଉଟ ଅଛି? କୁହନ୍ତୁ। ଓକେ, ଆଉ ଥରେ ରିଭାଇଜ କରିବା ନା ଛାଡ଼ିଦେବା, ନା ମୁଁ ମାନେ ଦେଖିବି କି ଆପଣ ମାନେ କେତେ ବୁଝିଲେ କ'ଣ ହେଲା, ନିଜେ ଆପଣ କହିବେ। ରିଭାଇଜ କରିଦିଅନ୍ତୁ ମ୍ୟାମ। ଠିକ ଅଛି, ତ ଏବେ ଆମେ ପୁରା ଯୋଉ ବ୍ଲକରେ ଆମେ କ'ଣ କ'ଣ ପଢ଼ିଲୁ, ଆମେ ପଢ଼ିଲୁ ଦୁର୍ଖାଇଙ୍କର ମେଜର ଆଇଡ଼ିଆ ସବୁ, ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଆଇଡ଼ିଆ ସବୁ, ସବୁଠୁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମେ ପଢ଼ିଲୁ ତାଙ୍କର ମେଥଡ୍ସ କ'ଣ କ'ଣ ଅଛି, ମାନେ ସାଇନ୍ସ ସୋସିଆଲ ସାଇନ୍ସରେ ଆମେ ତାକୁ ସାଇଣ୍ଟିଫିକ ୱେରେ କେମିତି ଷ୍ଟଡି କରିପାରିବା, ଆଉ ସେ ହିଁ ଇମାଲ ଦୁର୍ଖାଇମ୍ ହିଁ ଅଛନ୍ତି ଯେ କି ମାନେ ସେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଗୋଟେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାନ୍ସ ଦେଇଛନ୍ତି, ଆଉ ଗୋଟେ ପ୍ରପର ୱେ ଅଫ୍ କଣ୍ଡକ୍ଟିଂ ଅ ସାଇଣ୍ଟିଫିକ ଷ୍ଟଡି ବତେଇଛନ୍ତି। ତ ଏଇଠି ଆମେ ପଢ଼ିଲୁ, ଏବେ ଆମେ ଏଇଠି ଆମେ ଜାଣିଲୁ ଯେ ଜେନେରାଲ ପ୍ରିନ୍ସିପଲ୍ସ କ'ଣ କ'ଣ ଅଛି ସାଇନ୍ସ ଇଏରେ, କ'ଣ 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 ରୁଲ୍ ଅଛି ସାଇଣ୍ଟିଫିକ ୱେରେ ଷ୍ଟଡି କରିବା ପାଇଁ, ସେଇ ରୁଲ୍ସ ଆମେ ଜାଣିଲୁ। ଆମେ ଜାଣିଲୁ ସୋସିଆଲ ଫ୍ୟାକ୍ଟ କ'ଣ ସେଇଟା ଆମେ ଜାଣିଲୁ, କି ସୋସିଆଲ ଫ୍ୟାକ୍ଟ ଆଉ ଟାଇପ୍ସ କ'ଣ କ'ଣ ସୋସିଆଲ ଫ୍ୟାକ୍ଟର ଅଛି, ମେଟେରିଆଲ ଟାଇପ୍ ଅଛି, ନନ୍ ମେଟେରିଆଲ ଟାଇପ୍ ଅଛି, କ୍ୟାରେକ୍ଟରିଷ୍ଟିକର ସୋସିଆଲ ଫ୍ୟାକ୍ଟର କ୍ୟାରେକ୍ଟରିଷ୍ଟିକ କ'ଣ କ'ଣ ଅଛି ଆମେ ଜାଣିଲୁ। ଏଇଟା ଏକ୍ସଟର୍ନାଲ ଅଛି, କନଷ୍ଟେଣ୍ଟ ଅଛି, ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେନ୍ସ ଅଛି, ଜେନେରାଲିଟି ଅଛି ଏଇଟା। ଦେନ୍ ଆମେ ଜାଣିଲୁ କି ସୋସିଆଲ ଫ୍ୟାକ୍ଟ ହେଉଛି ଯେଉଁଟା ସୁଇ ଜେନେରିସ, ସୁଇ ଜେନେରିସ କ'ଣ, ଇଟ୍ କମ୍ସ ଇନ୍ ଇସ୍ ଓନ୍ ଅନ୍ ଇସ୍ ଓନ୍, ତ ସେଇଟା ହେଲା ସୁଇ ଜେନେରିସ। ତାପରେ ଆମେ ଜାଣିଲୁ କମ୍ପାରେଟିଭ ମେଥଡ୍ ବିଷୟରେ, କମ୍ପାରେଟିଭ ମେଥଡ୍ରେ ଅଗେନ୍ ସେ କହିଛନ୍ତି ଇନ୍ଡାଇରେକ୍ଟ ଏକ୍ସପେରିମେଣ୍ଟ ଯେଉଁଟା ଅଛି ସେଇଟା କମ୍ପାରେଟିଭ ମେଥଡ୍ ଯୋଗୁଁ ହେଇପାରିବ, ଟାଇପ୍ସ ଅଫ୍ କମ୍ପାରିଜନ୍ ସେ ବତେଇଛନ୍ତି, କମ୍ପାରିଜନ୍ ୱିଦିନ୍ ସୋସାଇଟି ସମାଜ ଭିତରେ କେମିତି କମ୍ପେୟାର କରିକି ଆମେ ଷ୍ଟଡି କରିପାରିବା, ତାପରେ ଡିଫରେଣ୍ଟ ସୋସାଇଟିକୁ ଏଟ୍ ଏ ପଏଣ୍ଟରେ ମାନେ ଅଲଗା ଗୋଟିଏ ଟାଇମ୍ ଫ୍ରେମ୍ରେ ଡିଫରେଣ୍ଟ ସୋସାଇଟିକୁ କେମିତି କମ୍ପେୟାର କରିକି ଷ୍ଟଡି କରିପାରିବା, ଦେନ୍ କମ୍ପାରିଜନ୍ ଓଭର ଏ ପିରିୟଡ୍ ଅଫ୍ ଟାଇମ୍, ମାନେ ଗୋଟିଏ ଗୋଟିଏ ସ୍ପେସିଫିକ୍ କମ୍ପାରିଜନ୍କୁ ଲାଇକ୍ ଓଭର ଏ ପିରିୟଡ୍ ଅଫ୍ ଟାଇମ୍ କେମିତି ଆମେ କମ୍ପେୟାର କରିପାରିବା, ଯେମିତି 1990 ଗୋଟିଏ ଏହି ବର୍ଷ ହେଲା 2020, ଆଉ ଯେମିତି ଲାଷ୍ଟ ଇୟର ହେଲା 2019,
19 तो सही 2019 रो परिस्थिति कौन एबे रो परिस्थिति कौन से एबे रो ओवर अ पीरियड टाइप कोंती ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम तो सही टाइप रे हमें कंपेयर करी परिबा तो कंपैरेटिव मेथड विषय से कहले ही अंडरस्टूड अबाउट कलेक्टिव कंसाइंस कौन एज पर दुर्खाइम आम जानलु कलेक्टिव कंसेंट कौन इट्स अ कलेक्शन अफ बिलीफ आईडिया सेंटीमेंट मेम्बर अफ अ कम्युनिटी समस्त सेयर करेंगे तो सीटा है समस्त गोटे टाइप कंसेंट सेयर करेंगे तो सीटा है कलेक्टिव कंसेंट देन कलेक्टिव रिप्रेजेंटेशन कौन से कलेक्टिव कंसेंट जोटा है जो पर्टिकुलर जो ऑब्जेक्ट है कि पर्टिकुलर गेस्चर है से सब गोटे टाइप जो रिप्रेजेंटेशन है गोटे टाइप से कम्युनिकेशन है इंटरेक्शन है ता जो गोटे जो जो जिनस को जो जो लैंग्वेज यूज करे कि जो गेस्चर यूज करे से कलेक्टिव रिप्रेजेंटेशन कलेक्टिव रिप्रेजेंटेशन रे आमे देखिलु कॉग्निशन कौन कॉग्निशन एंड कलेक्टिव रिप्रेजेंटेशन कौन कॉग्निशन जोटा अच्छी से जो जिनस को जानवा से कॉग्निशन आउ रिलीजन एंड कलेक्टिव रिप्रेजेंटेशन कौन रिलीजन रे रिलीजन इज अ रिफ्लेक्शन ऑफ मेन्स रिलेशन विद सोसाइटी एंड नेचर जोटा भी रिलीजन रे से ये करिसंती से कलेक्टिव रिप्रेजेंटेशन कौन सेटा जेहेतु जो लोक माने अछंती तंकर रिलेशन सोसाइटी और नेचर रे जेमति थाय से वेरे तंकर कलेक्टिव कंसाइन डेवलप हे को कलेक्टिव से रिप्रेजेंटेशन हे तो सेटा से वेरे स्टडी करबा को माने रिलीजन एंड कलेक्टिव रिप्रेजेंटेशन रे हमें पढ़िचू आउ तापरे हमें पढ़िलु हमें जानिलु अबाउट सोशल सॉलिडरिटी सोशल सॉलिडरिटी माने कौन आउ तापरे कितने प्रकार सॉलिडरिटी अच्छी दुई प्रकार सॉलिडरिटी अच्छी मैकेनिकल सॉलिडरिटी एंड ऑर्गेनिक सॉलिडरिटी ए सॉलिडरिटी रे ए दुईटा सॉलिडरिटी अलग अलग किए कौन कौन ओके तो मैकेन ए दुईटा प्रकार जो सॉलिडरिटी अच्छी दुईटा अलग अलग समाज को बिलोंग करे अलग अलग सोसाइटी को बिलोंग करे मैकेनिकल सॉलिडरिटी सिंपल सोसाइटी की ट्राइबल सोसाइटी और प्रिमिटिव सोसाइटी को बिलोंग करे और ऑर्गेनिक सॉलिडरिटी जो अच्छी सेटा इंडस्ट्रियल सोसाइटी को बिलोंग करे सॉलिडरिटी माने माने को वे रे से माने इंटरडिपेंडेंट को वे रे से माने यूनाइटेड फील करछन तो मैकेनिकल सॉलिडरिटी से माने फील करती जिते बड़े समस्त कमन शेयर बिलीफ थाए कमन आईडेटी थाए से जो टाइप यूनिटी एक्जिस्ट कैटा को कहते मेकानिकल सॉलिडरिटी अलग रे जो माने इंडस्ट्रियल सोसाइटी रे जो अलग अलग डिफरेंसेस जो जो इंटरडिपेंडेंस थाए कहते ऑर्गेनिक सॉलिडरिटी जो यूनिटी थाए से यूनिटी तार जो बिकॉज ऑफ स्पेशल स्पेशलाइज डिविजन ऑफ लेबर से ही टाइप सॉलिडरिटी एक्जिस्ट करे तो ए दुईटा सोसाइटी रे अलग अलग ल भी थाए तो को ल से कही चंती कि ए दुईटा जो ल अच्छी ल टू प्रोटेक्ट सोशल सॉलिडरिटी इन फर्स्ट मैकेनिकल सॉलिडरिटी वी कैन फाइंड रिप्रेसिव ल अच्छी से रिप्रेसिव ल माने जिमती जे क्राइम करुछी ताको सिमती पनिशमेंट देबा आउ रेस्टिट्यूटिव ल विषय रे कही चंती जोटा कि इंडस्ट्रियल सोसाइटी रे एक्जिस्ट करिची सेठी से कही चंती कि माने सोशल सॉलिडरिटी को प्रोटेक्ट करिया पई रेस्टिट्यूटिव लॉ अछि सेथिरे से कही चंती अबाउट कंपनसेटरी लॉ कि सिविल लॉ जोथिरे से सोसाइटी रे पुनी से फेरी कि आसी परिबे ताकु जो क्राइम कर चंती से क्राइम रे एति कि माने माने बहुत क्रूर टाइप रो पनिशमेंट मिलेनी रादर ताकु करेक्शन करिवारो मौका मिले तो सेटा होछि अपनकर रेस्टिट्यूटिव लॉ आपणकर ए बही रे भी पूरा डिस्टिंक्शन दिया है छि तो सेटा से हिसाब रे आपण सोशल सॉलिडरिटी रे डिस्टिंक्शन देखि परिबे कि मैकेनिकल सॉलिडरिटी रे कोन अछि और ऑर्गेनिक सॉलिडरिटी रे कोन अछि और कोन कोन बेसिस रे डिस्टिंक्शन अछि सेटा फर्स्ट हला स्ट्रक्चरल बेसिस रे तापर नॉर्म्स अलग अलग नॉर्म्स बेसिस रे जो एबे हम डिस्कस करिलु तापर कलेक्टिव फॉर्म ऑफ कलेक्टिव कंसेंस बेसिस रे और कंटेंट ऑफ कलेक्टिव कंसेंस बेसिस रे तापरे हमें एटा भी जानिलु जेतु अनिता तांकर डाउट थिला तो सुसाइड थ्योरी उपरे सेटा भी हमें जानिलु कि सुसाइड हैपेंस बिकॉज ऑफ टू फैक्टर्स बिकॉज ऑफ द इन्फ्लुएंस ऑफ द सोसाइटी तो सेटा होची गुटे इंटीग्रेशन जोगु और सेकंड होची रेगुलेशन जोगु तो बेसी जदी इंटीग्रेशन होची
ଆଉ ତା ତା ଯୋଗୁଁ ଯୋଉ ସୁସାଇଡ଼ଟା ହଉଛି, ଯୋଉ ଲୋକମାନେ ସୁସାଇଡ଼ କରନ୍ତି ତାକୁ କୁହନ୍ତି ଅଲ୍ଟ୍ରୁଇଷ୍ଟିକ୍ ସୁସାଇଡ଼। ଆଉ ଯୋଉଟା ମାନେ କମ୍ ଇଣ୍ଟିଗ୍ରେସନ, ବିନା ଆଟାଚମେଣ୍ଟ, ମାନେ ଆଇସୋଲେଟେଡ କି ଏଲିନେଟେଡ ଫିଲ୍ କରିକି ଯୋଉ ଟାଇପ୍ର ସୁସାଇଡ଼ ହୁଏ ସେଇଟା ହଉଛି, ସେଇଟା ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ନୋନ୍ ଆଜ୍ ଇଗୋଇଷ୍ଟିକ୍ ସୁସାଇଡ଼। ତାପରେ ଏକ୍ସେସ୍ ରେଗୁଲେସନ ଯୋଗୁଁ ଯୋଉ କାଇଣ୍ଡ ଅଫ୍ ସୁଇସାଇଡ଼ ହୁଏ ତାକୁ କୁହନ୍ତି ଫାଟାଲିଷ୍ଟିକ୍ ସୁସାଇଡ଼। ଆଉ ଲ୍ୟାକ୍ ଅଫ୍ ରେଗୁଲେସନ ଯୋଗୁଁ ଯୋଉ ଟାଇପ୍ର ସୁସାଇଡ଼ ହୁଏ ତାକୁ କୁହନ୍ତି ଏନୋମିକ୍ ସୁସାଇଡ଼। ସୋ ଦିଜ୍ ଆର୍ ଦ ଲାଇକ୍ ଫୋର୍ ଫର୍ମସ୍ ଅଫ୍ ସୁଇସାଇଡ଼ ଦାଟ୍ ହାଜ୍ ବିନ୍ ଷ୍ଟଡିଡ୍ ବାଇ ଦୁର୍ଖାଇନ୍। ସେ ତାଙ୍କର ଯୋଉ ବହି ଅଛି ସୁଇସାଇଡ୍ ଥିଓରି, ସୁଇସାଇଡ୍ ଉପରେ ଗୋଟେ ସେ ଥିଓରି ଲେଖିଛନ୍ତି, ବହି ଲେଖିଛନ୍ତି। ସେ ବହିରେ ସେ ଏକ୍ସପ୍ଲେନ୍ କରିଛନ୍ତି କି କେମିତି ଏଇ ଅଲଗା ଅଲଗା ଫର୍ମର ସୁଇସାଇଡ୍ ହୁଏ। ଆଉ ସେ ସେଇଟା ଅଗେନ୍ ହି ହାଜ୍ କମ୍ପେୟାର୍ଡ ୟୁରୋପିଆନ୍ ସୋସାଇଟି, ଆଉ ସେ କମ୍ପେୟାର କରିକି ସେ ଗୋଟେ ଷ୍ଟଡି କରିଛନ୍ତି ଡେଟା ଥ୍ରୁରେ କି ଏମିତି ଅଲଗା ଅଲଗା ଟାଇପ୍ର ସେ ସେଠି ତା ଫଳ ମାନେ ତା ରିଜଲ୍ଟରେ ସେ ଅଲଗା ଅଲଗା ଟାଇପ୍ କେମିତି ସୁଇସାଇଡ଼ ହୁଏ ସେଇଟା ବାହାର କରିଛନ୍ତି। ଦିସ୍ ଆର୍ ଅଲ୍ ଦ ଥିଓରି ଗିଭେନ୍ ବାଇ ଦୁର୍ଖାଇନ୍। ସୋ ଟିଲ୍ ନାଓ ୱି ହାଭ୍ କଭର୍ଡ ଅଲ୍ ଦ ବେସିକ୍, ଅଲ୍ ଦ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ ଆଇଡିଆ ଅଫ୍ ଦୁର୍ଖାଇନ୍। ହେଲୋ, ଆଉ ଥରେ ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ମେମୋରାଇଜ କରିବାର ଅଛି ଯାହା ବି, ତ ସେଇଟା ଆପଣ ବହି ପଢ଼ନ୍ତୁ। ବହି ପଢ଼ିଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ପୁରା ସବୁ ମେମୋରାଇଜ ହେଇଯିବ, କ'ଣ ଅଛି, କନସେପ୍ଟ ଅଛି, ସବୁ ଜିନିଷ ସେଇଟା ଆପଣ ଜାଣିପାରିବେ। ତ ଏବେ ଆଉ ଅଲଗା କିଛି ଡାଉଟ୍ ଅଛି କି ଅଲଗା କିଛି କାହାକୁ କିଛି କହିବାର ଅଛି? ତ ଆଜି ଆମେ ବ୍ଲକ୍ ଥ୍ରୀ ପଢ଼ିଲୁ ଏବେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ, ଏସ୍ଓ ଥ୍ରୀରେ 13ରେ ଆମେ ତିନିଟା ବ୍ଲକ୍ ସାରିଦେଇଛୁ। ଆଉ ତିନିଟା ବ୍ଲକ୍ ଆପଣ ରିଭାଇଜ୍ ଯଦି କରିବେ ତ ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ବହୁତ ଇଜି ହେଇଯିବ ଏଇ ସବଜେକ୍ଟରେ କ୍ଲିୟର କରିବା ପାଇଁ। ଆଉ ଥିଓରି ଗୋଟିଏ ବହୁତ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ସବଜେକ୍ଟ ବି ଅଛି ଆଉ ବୋରିଂ ସବଜେକ୍ଟ ବି ଅଛି, ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଅପ୍ ଟୁ ୟୁ ହାଉ ୟୁ ଆର୍ ଟେକିଂ ଇଟ୍। ତ ଆପଣଙ୍କ ଉପରେ ଅଛି କି ହାଉ ମାନେ କେମିତି ଆପଣ ସେଇଟା ବୁଝୁଛନ୍ତି, କେମିତି ସେଇ ଜିନିଷ ଉପରେ ଆପଣଙ୍କର ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ଅଛି। ତ ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ଅଛି ଆପଣ ଆଉ ଥରେ ରିଭାଇଜ୍ କରିବେ ଆଉ ସେଇଟା ପଢ଼ିପାରିବେ। ଆଉ କାହାକୁ କିଛି କହିବାର ଅଛି? ନୋ ମ୍ୟାମ୍। ଆଇ ଡୋଣ୍ଟ ନୋ ରାଜୀବ, ରାଜଦୀପ ସରି, I don't know whether I'm teaching ESO 13, that's all I know. So okay, then if it is done then we will close this session and then we will resume it tomorrow. କାଲି ଆମେ ମିଳିବା ସାର୍ପ 11 o'clock। ସମସ୍ତେ ଆସିବେ, ଆପଣମାନେ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗକୁ ବି କହିବେ, ବେଶୀ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ହେଲେ ବେଶୀ ଭଲ ରହିବ, ସମସ୍ତଙ୍କର କିଛି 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 ନା କିଛି ଡାଉଟ୍ ରହିବ, ସେଇ ହିସାବରେ ଆମେ ଡିସ୍କସ୍ କରିପାରିବା, ଆହୁରି ଡାଉଟ୍ ସବୁ କ୍ଲିୟର ହେଇଯିବ। ତ ଆପଣମାନେ ନିଜ ସାଙ୍ଗମାନଙ୍କୁ ବି କହିବେ ଯେଉଁମାନେ ଅପ୍ଟ କରିଛନ୍ତି ଏ ସବଜେକ୍ଟକୁ, ଏବେ ଆମେ ଏଇଟା ବନ୍ଦ କରୁଛୁ। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ରାଜୀବ, ରାଜଦୀପ ସରି। ଓକେ ରାଜଦୀପ, ଆର୍ ୟୁ ଏ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଅର୍ ୟୁ ଆର୍ ଏ ପାର୍ଟ ଅଫ୍ ଇଗ୍ନୋ? ନନ୍ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ପାର୍ଟ ଅଫ୍ ଦ ଇଗ୍ନୋ। ଓକେ, ନୋ ଆଇ ମିନ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଷ୍ଟାଫ୍। ଓକେ ଏନିୱେ, so next let's meet tomorrow then, bye for now,
ଗୀତ ସାରେ କାଲି ହଁ ମୁଁ କହିଲି ସାରେ ଏଯାଏ ଆସୁନାହାନ୍ତି ଯେ ସାର୍ ପଚାରିଥାନ୍ତି ସାର୍ ସାର୍ ଆସିପାରିବିନି କ'ଣ କହୁଛ ନାଇଁ ମୁଁ କହିଲି ସାର୍ ଆସିଲେନି ତ ଏଯାଏ ହଁ ମୁଁ ସାର୍ ମୁଁ ପଚାରିଥାନ୍ତି ଯୋଉ ୟୁଟ୍ୟୁବରେ ଯୋଉ ସେଣ୍ଡ କରିବା କଥା ଯୋଉ ହଁ ମୁଁ ସାଙ୍ଗକୁ କଲ୍ କରୁଛି ସେ ଆସିନାହାନ୍ତି ତ ପର୍ସନାଲି କଲ୍ କରିକି ପଚାରି ପାରିବ ହଁ ମ୍ୟାମ୍ ଓକେ ଓକେ ମ୍ୟାମ୍ ଓକେ ବାଏ ହୁଁ